السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كنا يؤمننا بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. سورة بقرہ کی تفسیر کے اس مجلس میں آپ تمام لوگوں کا استقبال ہے. اللہ کے فضل و احسان سے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 228 تک کے ہم پہنچ چکے ہیں اور انشاءاللہ تعالی آج 228-229 اور اللہ تعالی کی توفیق شامل حال رہی تو کوشش کریں گے کہ 230 یعنی تین آیتوں کی تفسیر اور ان کی کچھ تشریح آپ لوگوں کے سامنے رکھی جائیں گی. اللہ تعالی یہاں ہمارے جمع ہونے کو قبول فرمائے. اللہ تعالی قرآن کی برکتوں سے قرآن کے علم سے ہمارے نور کو منور کر دے. اللہ تعالی ہم سب کو قرآن مجید پڑھنے والا, قرآن مجید سمجھنے والا, قرآن پر عمل کرنے والا, قرآن کی دعوت دینے والا, قرآن کی آیات میں غور و فکر کرنے والا بنائے. اللہ ہم سب کو قرآن کے ماہرین میں شامل فرمائے. سورہ بقرہ کی جو پچھلی آیتیں گزری ہیں ان میں ایک ترتیب ہے. اللہ تعالیٰ نے پہلے تو قسم سے متعلق کچھ باتیں لوگوں کے سامنے رکھی, پھر یہ بتایا گیا کہ بھئی قسم کی ایک خاص قسم پائی جاتی تھی کہ لوگ یہ قسم کھا لیتے تھے کہ وہ زندگی بھر اپنی بیوی کے قریب نہیں جائیں گے, اس سے ہم بستری نہیں کریں گے, اس سے دوری بنا کر کے رکھیں گے, جس کو ایلا کہا جاتا تھا. ایلا کا مطلب ہی ہوتا ہے قسم کھانا, اور خاص ایلا کا معنی ہوتا ہے اپنی بیوی سے قربت نہ کرنے کی قسم کھانا. تو اللہ تعالیٰ نے ایلا کے بارے میں حکم نازل فرمایا کہ اگر کوئی ایلا کر رہا ہے اور اس نے قسم کھا لی ہے کہ وہ اب اپنی بیوی کے قریب نہیں جائے گا تو اللہ تعالیٰ نے اس کو ختم کر دیا. اور یہ بتایا گیا کہ اس طرح کی قسم 4 مہینے تک کے اندر ہو تو جائز ہے. 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینہ 4 مہینے کی اگر قسم کھاتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کے قریب نہیں جائے گا تو اس کے لیے قسم کھانا جائز ہے, لیکن 4 مہینے سے زائد کی اگر قسم کھا لی ہے, 5 مہینے کی قسم کھا لی, 6 مہینے کی قسم کھا لی ہے کہ اپنی بیوی کے پاس نہیں جائے گا تو ایسی صورت میں اس کو اس قسم کا چھوڑنا پڑے گا. اور وہ جو 4 مہینے کی عدت ہے اس 4 مہینے کے درمیان میں, 4 مہینہ ختم ہونے کے بعد یا تو وہ اپنی قسم واپس لے گا اور اپنی بیوی کو اپنے نکاح میں واپس لے گا, یا پھر یہ کہ اس کو طلاق دے دے گا. دو میں سے ایک بات اس کو کرنی ہوگی. اس طرح سے زندگی بھر وہ اپنی بیوی کو لٹکا کر کے نہیں رکھ سکتا کہ نہ تو خود اس کی جو جنسی ضرورتیں ہیں وہ پوری کر رہا ہے, نہ ہی وہ اس کو آزاد کر رہا ہے طلاق دے کر کہ وہ کہیں اور نکاح کر لے. تو عربوں میں عورتوں پر ظلم کا جو ایک طریقہ تھا اس طریقے کو شریعت نے ختم کیا, اور خواتین کے جو حقوق اسلام نے ریکور کیے ہیں عورت کو دلائے ہیں ان میں سے ایک حق یہ بھی بہت ہے کہ اگر آپ کو کسی عورت کو اپنے نکاح میں رکھنا ہے تو آپ اچھے طریقے سے رکھ سکتے ہیں, اور اگر آپ نہیں رکھنا چاہتے, آپ کی اس سے نہیں جم رہی, آپ کا مزاج اس کے مزاج سے میل نہیں کھا رہا, آپ اس کے ساتھ کمفرٹیبل فیل نہیں کر رہے ہیں اور مسائل اتنے بڑھ گئے ہیں کہ آپ ساتھ نہیں رہ سکتے, تو آپ اس کو چھوڑ دیں, طلاق دے دیں. اور عورت سے کہا گیا کہ وہ نہیں چھوڑ رہا تو تم اگر رہنے ہی ساتھ رہنا چاہتی تو تم کھلا لے لو. پر شریعت میں جو ہے نا وہ اس طرح کا کوئی ضابطہ نہیں ہے کہ عورت اور مرد ساتھ رہ بھی نہیں رہے اور ایک دوسرے کی نگاہ میں بھی ہے. جو سیپریشن والا عام طور پہ ہمارے مزاج پایا جاتا ہے یہ شریعت کے مزاج کے خلاف ہے. سیپریشن کوئی چیز نہیں ہوتی, شریعت میں خلا ہے, شریعت میں طلاق ہے, شریعت میں فسخ ہے, لیکن شریعت میں سیپریشن نام کی کوئی چیز نہیں ہے کہ ساتھ رہ بھی نہیں رہے اور طلاق اور خلا بھی نہیں ہوا ہے. شریعت یہ کہتی ہے یا تو اچھے سے ساتھ میں رہو یا تو اچھے سے جدا ہو جاؤ. تو بہرحال ایلا کا ایک معنی بتایا گیا کہ بھائی اگر قسم کھا لی ہے تو یہ قسم بہت ساری طرح کی قسمیں ہوتی ہیں. اگر بیوی کے قریب نہیں ہونی قسم کھائی تو ٹھیک ہے, اگر 1 مہینہ 2 مہینہ 3 مہینہ 4 مہینے تک کی قسم ہے تو شریعت اجازت دیتی ہے کہ بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے نا وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ سکون سے رہ نہیں پا رہے اور الگ بھی نہیں رہ پا رہے, تو شریعت کہتی ہے کہ تھوڑا سا ایک بریک لے کر کے دیکھ لو, اتنی شریعت اجازت دیتی ہے. یعنی کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ 4 مہینے کی بھی اجازت کیوں دی گئی, کہ کوئی آدمی 4 مہینے کے لیے بھی قسم کیوں کھائے گی وہ اپنی بیوی کے پاس نہیں جائے گا, اور بستر الگ کرنے کی اجازت کیوں دی گئی. تو بھائی کبھی ایسا ہوتا ہے
कि दो लोग साथ में रहना नहीं चाहते पर अभी तलाक भी नहीं देना चाहते, तो एक ट्राई कर लें, ब्रेक लेकर के देख लें, हो सकता है कि तलाक लेने का जो उनका फैसला हो वो गलत हो सकता है वो एक दूसरे के बगैर ना रह सकते हो, तो ठीक है बगैर तलाक के एक दूसरे से अलग रह करके देख लो कि तुम रह सकते हो कि नहीं रह सकते हो। तो शरीयत ने इसलिए 4 महीने तक के तो इजाजत दी है कि इंसान कसम खा करके अपनी बीवी से दूर रह सकता है, लेकिन 4 महीने के बाद, क्योंकि औरत की भी अपनी जरूरत होती है, जिस्मानी जरूरत होती है, जिनसी जरूरत होती है, नफ्सियाती जरूरत होती है, उसके इमोशनल जो है नीड्स होती हैं, तो उसको ऐसे ही लटका करके नहीं रख सकते। तो शरीयत कहती है कि फिर ऐसी सूरत में 4 महीने के बाद कोई फाइनल फैसला तुमको करना होगा, या तो अपनी कसम वापस लेकर के उस औरत को दोबारा अपनी निकाह में लेकर, या फिर ये कि फइन अदम तलाक फइन अल्लाह समीउन अलीम, अगर वो तलाक देने का उन्होंने सोच ही लिया है और ये 4 महीने का पीरियड जिसमें वो दूर थे अपनी बीवी के, उनको ये लग रहा है कि हाँ अब हमारा रिश्ता चल नहीं सकता और मैं बीवी के बगैर रह सकता हूँ, तलाक पॉसिबल है मेरे लिए, साथ में नहीं रहना जो है वो मेरे लिए मुमकिन है, तो वो तलाक दे दे। फिर वहां से तलाक के अहकाम शुरू हुए और अल्लाह ताला अब आगे बता रहे कि वल मुतल्लकातो यतरब्बसना बिअन्फुसिहिन्ना सलासत कुरू। देखिए आपस में चीजें जमा है, अब यहाँ तलाक की बात शुरू होगी, ठीक है अगर ईला के बाद इंसान तलाक देना चाह रहा है तो अब मुतल्लका औरतों के कुछ अहकाम है। तलाक जो है वो शरीयत के अहकाम में से एक बहुत अहम जुज है, यानी शरीयत ने अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ना सिर्फ ये की इबादात के मामले में हमारी रहनुमाई फरमाई है बल्कि जिंदगी में निकाहो तलाक के मसाइल में भी शरीयत ने कामिल निजाम हमको दिया है। और ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह ताला ने जैसे हमको खाने पीने और दीगर अहकाम में हमारी रहनुमाई की है, वैसे निकाह और तलाक जो इस दवादी जिंदगी के दो पहलू होते हैं उन पर भी कामिल रहनुमाई की कर दी गई है और एक ऐसा निज़ाम बना करके दे दिया गया है कि 1400 साल के इस अरसे में शरीयत ने जो अहकाम दिए हैं को ना कोई मजहब ना कोई नजरिया शरीयत के इन अहकाम को कोई बदल नहीं ला सकता। यानी तलाक का जितना खूबसूरत निजाम, और मैं बिला सुबह इसको खूबसूरत ही कहूंगा क्योंकि निजाम अपने आप में बहुत सारे महासिल लिए हुए, तो गर्चे की तलाक फी नफ्से ही कोई बहुत पसंदीदा चीज नहीं होती, तलाक जो है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उमूमी तौर पर तो कोशिश यही की है और इसी बात का हुक्म दिया है कि मर्द और औरत का रिश्ता बहुत नाजुक और बहुत गहरा रिश्ता होता है, आखिरी हद तक ये कोशिश की जानी चाहिए कि तलाक की नौबत ना आए, खुला की नौबत ना आए, एक दूसरे से जुदा होने की नौबत ना आए, हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। पिछली आयतों में भी बहुत सारे ऐसे हकाम आए कि भाई वो अगर समझा लो, समझा करके नहीं मानती है तो उनको बिस्तर अलग कर दो, बिस्तर अलग करके नहीं मानती है तो हल्की मार मार करके देख लो, घर वालों को जुदा कर लो, फिर वो भी नहीं हो रहा है तो ठीक है जो है सारे कोशिशें करके देख ली है, फिर जाए वो चाहे तलाक का अगर मसला आता है तो तलाक भी बाज मरतबा मुआशरे की एक जरूरत होती है, जैसे निकाह मुआशरे की एक जरूरत है वैसे तलाक भी मुआशरे की एक जरूरत है, कि बाज मरतबा वाकईतन सूरत हाल ये होती है कि दो लोग आपस में एक दूसरे के साथ साथ नहीं रह सकते और उनके साथ रहने से खैर के बजाय शर को ज्यादा फरोग मिल रहा है और इस्लाह के बजाय फसाद ज्यादा हो रहा है और साथ में रहने की जो मफासिद है वो साथ में रहने के मसाले से ज्यादा बढ़ गए, ऐसा होता है, तलाक भी माशरे की जरूरत है। तो जो दूसरे मजाहिब है जहां पर तलाक का कोई तस्वुर नहीं है, जहां शादी को 7 जन्मों का बंधन समझा जाता है, जहां ये सूरत हाल बनती है एक बार निकाह में ले लिया तो फिर अब उस निकाह को खत्म करने का कोई रास्ता नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारी शरीयत ने जो रास्ता रखा है निकाह करने का, क्योंकि आदमी अपनी मर्जी से एक औरत को अपने निकाह में कबूल कर रहा होता है, औरत एक मर्जी से एक आदमी के निकाह में आती है, तो दोनों में से अगर किसी की मर्जी खत्म हो गई है तो इस रिश्ते को खत्म करने की भी शरीयत ने गुंजाइश रखी है। और कोई रिश्ता जो जिंदगी का होता है ना, क्योंकि हम अपनी मर्जी से नहीं बनाते हैं, बाप हैं, हमारी माँ है, हमारे बच्चे हैं, हमारी भाई हैं, हमारी बहनें हैं, ये सारे रिश्ते वो हैं जो हम अपनी मर्जी से नहीं बनाते, अल्लाह ने जिसको चाहा हमारा बाप बना दिया, जो जिसको चाहा हमारी माँ बना दिया, हमको बच्चे दिए, हमको भाई किसको दिखी सूरत में कुछ लोग दे दिए, कुछ बहने हैं हमारी, हमारे चाचा हैं, हमारी खाला हैं, हमारी फूफी हैं, हमारे मामू हैं, ये कौन से रिश्ते हैं जो अरहाम वाले रिश्ते हैं जिसको हम रहमी रिश्ते कहते हैं, इनको तोड़ने की शरीयत में इजाजत नहीं है, इसको कता रहमी कहा जाता है, ये रिश्ते बहरहाल आपको बाकी रखने, क्योंकि अल्लाह ने इन रिश्तों में आपको पैदा किए, ये रिश्ते अल्लाह ताला के बनाए हुए, तो इनको आप तोड़ नहीं सकते, आप तोड़ेंगे तो आपको कता रहमी का गुनाह मिलेगा जो बहुत बड़ा गुनाह है, लेकिन मैंने शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह बताया कता रहमी। तो कुछ रिश्ते वो होते हैं जो अल्लाह ताला ने जोड़े हैं, उनको हम नहीं तोड़ सकते, और कुछ रिश्ते वो होते हैं जो अपनी मर्जी से जोड़ते हैं, एक मर्द अपनी मर्जी से एक औरत को अपने निकाह में कबूल करता है, उसका इंतखाब करता है, उसको पसंद करता है, और एक औरत अपनी मर्जी से एक शौहर के निकाह में जाने को कबूल करती है, तो वो रिश्ते जो हम अपनी मर्जी से जोड़ते हैं, क्योंकि कभी ऐसा हो सकता है कि दो लोग, अच्छा बहुत सारे जो दूसरे रिश्ते होते हैं ना उनमें हमारे ताल्लुकात और एक दूसरे की मफादात इतने ज्यादा गहरे नहीं होते कि अगर हम जो है वो
और उनमें कोई मसला पैदा हो रहा है तो हम उसको इग्नोर नहीं कर सकते भाई। हो सकता है भाई के साथ आपकी बहुत ज्यादा ना जमती हो, आपका और आपके भाई का मिजाज अलग हो, तो आप भाई को इग्नोर करके थोड़ा बहुत बुनियादी हुकूक उसके अदा करके आप रह सकते हैं। हो सकता है बहन का मिजाज आपकी बहन के खिलाफ आपके खिलाफ हो, तो बहन को थोड़ा सा इग्नोर करके उसके जो बुनियादी हुकूक है, कतार रहमी तो नहीं करनी है, उसके बुनियादी हुकूक अदा करके आप रह सकते हैं। ये मामला जो है ना बहुत सारे रिश्तों में होता है, चाचा है, मामू है, फूफी है, खाला है, इन सब बहुत सारे मामलात में ताल्लुकात में इतनी गहराई नहीं होती है और इतने दूसरे से एक दूसरे के इतने ज्यादा जरूरतमंद हम नहीं होते कि एक दूसरे की बुराइयों को इग्नोर ना किया जा सकता हो, तो शरीयत ने इन मामलात में कतार रहमी की इजाजत नहीं दी है। पर मियां बीवी का रिश्ता बहुत गहरा होता है, एक दूसरे के साथ बहुत ज्यादा जरूरतें वाबस्ता होती हैं, एक दूसरे के साथ दिन रात बिताने होते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया हुन्ना लिबासुन लकुम मन तुम लिबासुन लहुम, ना तुम उनके लिबास हो और वो तुम्हारा लिबास है। तो आदमी बगैर लिबास के बहुत कम रहता है, हमेशा वो लिबास के अंदर रहता, लिबास की उसको जरूरत होती है। अपने सुबह शाम के डिसीजन में आदमी औरत में जितना राबता होता है, जितना जितना ज्यादा राबता होता है, जाहिर सी बात है किसी रिश्ते में उतना ज्यादा राबता नहीं होता। माँ बाप का उसके साथ भी बच्चे का रिश्ता बहुत गहरा होता है, लेकिन आप देखते हैं कि वो रवाबित उतने जो है कसरत पे नहीं मबनी होते कि बहुत गहरा कोई इस तरह का रिश्ता है नहीं। गहरा तो है, मोहब्बत तो दोनों के अंदर होनी चाहिए, इताअत और फरमा बरदारी भी वालदैन की वाजिब है हम पर, लेकिन जो यानी जो फैलाव मियां बीवी के रिश्ते में होता है, दोनों एक दूसरे की जितनी बड़ी जरूरत होते हैं, बच्चे भी माँ बाप की उतनी बड़ी जरूरत नहीं होते, खासतौर पर बुलूगत के बाद। बुलूगत से पहले तो जाहिर सी बात है बच्चे की परवरिश तरबियत उसके माँ बाप ही करते हैं, पर एक मरतबा बच्चा बाली हो गया, अपने ऊपर डिपेंड हो गया, तो माँ बाप से कोई मुसलसल इस तरह के रास्ते की जरूरत नहीं आती और एक दूसरे के फैसले एक दूसरे पर इतना असरअंदाज नहीं होते। पर मियां बीवी का मामला वो रिश्ता बिल्कुल अजीब रिश्ता है, बहुत अलग रिश्ता है, उसके अंदर बहुत ज्यादा रिश्ता होता है, बहुत गहरा ताल्लुक होता है। और इसलिए अगर मियां बीवी का मिजाज आपस में नहीं मिल रहा हो तो फिर बहुत सारी चीजें इंसान की जिंदगी में नुकसान पहुंचाने वाली हो जाती हैं। अगर एक आदमी सेटिस्फाई नहीं है अपनी बीवी के साथ, बीवी उसकी जो है वो नाफरमान है या उसकी जो है वो कवानीन को कबूल नहीं कर रही है, तो उसका असर उसकी जिंदगी में बहुत गहरा पड़ता है। हो सकता है माँ बाप भी उस दर्जे का उसका हक अदा ना करने वाले हों, लेकिन उन चीजों को इग्नोर करके जी सकता है। पर अगर बीवी उसकी नाफरमान निकल जाए तो जिंदगी के हर फैसले पर उसका असर होता है। ऐसे ही मामला बीवी का भी है, अगर शोहर मारने पीटने वाला है, शोहर जो है वो ख्याल नहीं रखने वाला है, वो जरूरतें पूरी करने वाला नहीं है, तो औरत तो बिचारी बिल्कुल कैदी की तरह रहती है शोहर के पास। अगर वो अच्छा सुलूक ना करे तो औरत की जिंदगी अजीरन हो जाती है। तो क्योंकि इस रिश्ते में ये सूरत हाल बनती है कि दोनों को एक दूसरे की बहुत जरूरत है और दोनों के डिसीजन एक दूसरे पर बहुत ज्यादा असरअंदाज होते हैं, इसलिए शरीयत ने इस मसले में तलाक का ऑप्शन रखा है। तलाक गर्चे बहुत महबूब चीज अल्लाह के यहाँ नजदीक नहीं है और आखिरी हद तक के अल्लाह ताला यही चाहता है कि रिश्ता टूटने ना पाए, बल्कि हदीस के अंदर तो यह आता है कि शैतान के कारिंदे जब शैतान के पास जाकर के अपनी रिपोर्ट पेश करते हैं, अपनी एक्टिविटीज और सरगर्मियां गिनाते हैं, तो इबलीस जो है वो सबसे ज्यादा अपने उस कारिंदे से खुश होता है जो मियाँ बीवी के दरमियान दरार डाल दे, तफरका डाल दे, तलाक करा दे, खुला करा दे, शैतान ये चाहता है। और ऐसी बात है अगर शैतान तलाक करवाना चाहता है तो अल्लाह ताला ये चाहता है कि तलाक ना हो, बेहतरी इसी में कि किसी तरह से वसुल हो खैर, सुलह में ही भलाई है, आपस में एक दूसरे के साथ चल करके किसी तरह से रिश्ता निभा लो, इसी में भलाई है। लेकिन बहरहाल कभी सूरत हाल इस तरह की होती है कि तलाक के अलावा कोई चारा नहीं बचता, कभी ऐसा होता है कि वाकईतन मर्द इतना ज्यादा जो है वो लापरवाह है और इस तरह का बेदीन है कि औरत के पास खुला के अलावा कोई ऑप्शन नहीं बचता। बाद मरतबा वाकईतन ऐसा होता है कि औरत ऐसी बेदीन है और ऐसी नाफरमान है, ऐसी बागी है कि शौहर के पास सिवाय तलाक के और कोई रास्ता नहीं बचता। और बाद मरतबा ऐसा भी होता है कि दोनों में कोई खामी नहीं, दोनों में कोई खराबी नहीं, मर्द अपनी जगह पर दुरुस्त है, औरत अपनी जगह पर दुरुस्त है, पर दो लोगों का मिजाज आपस में नहीं मिल रहा। क्योंकि मैंने बताया ना इसमें बहुत एक का डिसीजन दूसरे के लिए बहुत मीन करता है, कहाँ रहना है, क्या खाना है, घर में क्या बनेगा, बच्चों की तालीम कैसे होगी, सारा जो है निजाम वो मियां बीवी को साथ में चलाना होता है। तो अगर दोनों का मिजाज एक जैसा नहीं है, बाद मरतबा गलती ना औरत की होती है ना मर्द की होती है, दोनों अपनी जगह पर सही होते पर मिजाज नहीं मिल रहा, दो लोग हैं, दोनों एक सतह की जिद्दी हैं और दो एक सतह की जिद्दी लोगों का कभी भी रिश्ता नहीं चल सकता। औरत नाफरमान है या मर्द जो है वो लापरवाह है, तो बाज मरतबा ऐसा होता है कि ठीक है किसी एक शख्स की वजह से रिश्ता टूटने जैसा होता है,
आदमी इतना लापरवाह है, वो खर्चा नहीं दे रहा, वो शराब पी रहा है, वो सुबह शाम बीवी की पिटाई कर रहा है औरत के पास, अब ऐसी सूरत में सिवाय खुला लेने को कोई चारा नहीं बचता। अगर उससे कहा जाए कि तुम मजबूर होकर के इस निकाह में रहो तो इसके ऊपर जुल्म हो जाएगा। कभी औरत जो है वो इतनी सनकी और इतनी पागल होती है कि वो आदमी की जिंदगी जीरन की हुई होती है और आदमी के पास तलाक के अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं बचता है। और आदमी से अगर कहा जाए नहीं मजबूरन इसको रखो तो ये आदमी पर भी जुल्म हो जाएगा। तो बाज मरतबा दोनों में से किसी एक के अंदर कोई खराबी होती है जिसकी वजह से इस रिश्ते को तोड़ना ही बेहतर होता है। बाज मरतबा कोई खराबी नहीं होती लेकिन दो लोगों का मिजाज आपस में नहीं मिल रहा है, दोनों की सोच आपस में नहीं मिल रही, दोनों की लाइफ स्टाइल अलग तरह की है, दोनों का की फितरत अलग तरह की है, या दो लोगों का एक मकासद जिंदगी की अलग तरह के हैं। वो कहा जाता है ना कि भाई दो लोगों की मंजिल अगर है तो उनका रास्ता एक नहीं हो सकता है। तो किसी भी वजह से तलाक भी मुआशरे की जरूरत है जैसे निकाह एक मुआशरे की जरूरत है। और ये इस दीन हनीफ का, दीन इस्लाम के महासिन में से एक जो है बहुत बड़ी खूबी है कि अल्लाह ताला ने जैसे निकाह को हमारी शरीयत में मसनून किया है, तलाक भी मसनून की है, तलाक की भी गुंजाइश रखी है, ये होनी चाहिए। बाज मरतबा तलाक की गुंजाइश नहीं होने से बहुत सारे मफासिद पैदा होते हैं, बल्कि हमारे माशरे में आप देखेंगे औरतों के कत्ल की बहुत सारे असबाब में से एक सबब क्या होता है कि बहुत सारे मजाहिब में तलाक की गुंजाइश नहीं रखी गई है। तलाक को इतना मुश्किल बना दिया गया ना कि आदमी को बाज मरतबा ऐसा लगता है, नहीं हिंदू मजहब में आप देखेंगे कि वो जो तलाक की गुंजाइश नहीं रखी गई है, तलाक को इतना ज्यादा मुश्किल बना देगा ना, बाज मरतबा आदमी छुटकारा हासिल करने के लिए सोचता है कि अब कत्ल के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा और कत्ल तक ही कर देता अपनी बीवी का। तो तलाक भी शरीयत ने एक जो है ना वो आसान रखी है, यानी अगर ठीक है कोई आदमी नहीं रखना चाहता अपनी बीवी को साथ में तो शरीयत ने उसके लिए भी एक रास्ता रखा है। कोई औरत अपनी शौहर के साथ नहीं रहना चाहती तो उसके लिए भी एक रास्ता रखा है। आगे की आयतों में जो है ना वो वही आकाम बहुत खूबसूरत आकाम है और ये एक तरह की दलील है, यानी कुरान मजीद के अल्लाह की तरफ से मौजजा होने की एक दलील ये भी है, उसका एजाज के पहलू में से एक पहलू ये भी है कि कुरान मजीद की जो अहकाम है वो बिल्कुल इंसान की नफ्सियात के मुआफिक हैं। जो एक ह्यूमन साइकोलॉजी है, जो एक इंसान का सोचने समझने का उसकी जो फितरत है, उसका जो नेचर है, उसके करीब अगर कोई कानून है तो वो शरीयत का कानून है। तो कुरान मजीद में जो कवानीन बयान किए गए वो भी इस बात की दलील है कि ये बिलाशुबा उस खालिक कायनात की तरफ से नाजिल हुए हैं जो इंसान की नफ्सियात को बहुत बेहतर तरीके से समझता है, इंसान के मिजाज से वाकिफ है, उसकी साइकोलॉजी से वाकिफ है, उसके समाजी नफ्सियात को जानता है। इसलिए ऐसे अहकाम दिए जो बिल्कुल आकर के फिट हो जाते हैं इंसान की नफ्सियात और उसके समाज पर। तो बात हो रही है तलाक की, अल्लाह ताला तलाक के मामले में कुछ अहकाम रखे। फरमाया वल मुतल्लकातो यतरब्बसना बि अनफुसहिन्ना सलासत कुरू। मुतल्लका औरतें, मुतल्लकात, तल्लका युतल्लिको तलाक देना, मुतल्लका वो औरत जिसको तलाक हुई है, मुतल्लकात वो औरतें जिनको तलाक हुई है, वल मुतल्लकात वो औरतें जिनको तलाक हो गई हैं, जिनको तलाक दे दी गई है। अभी किन तलाक देने वालों की बात हो रही है? उन औरतों की बात हो रही है जिनको उनके शौहरों ने रजाई तलाक दी है। अब पहले यहां रुक करके हमको ये बात समझना जरूरी है कि तलाक जो है वो दो तरह की होती है, एक होती है तलाक रजाई और एक होती है तलाक बाइन। तलाक रजाई का मतलब, रजा का मतलब रजा, रुजू करना, वापस लेना, लौट जाना, रजा मतलब होता है लौटना, तो रुजू का मतलब होता है तलाक को वापस लेना, रिवोक करना। तो तलाक जो है एक होती जो रिवोकेबल होती है, जिसमें इंसान को इख्तियार होता है तलाक देने के बाद कि वो एक टाइम पीरियड मखसूस है उसका, जो अभी आगे बात आ रही है कि एक मखसूस इद्दत के अंदर वो अगर चाहे तो अपनी तलाक वापस ले सकता है, रिवोक कर सकता है उसको। तो ये यहां पर जो बात हो रही है वो तलाक रजाई की हो रही है। और उसके बाद एक तलाक होती है तलाक बाइन। बाइन का मतलब होता है जुदा कर देने वाली। तो दो तलाकें जो होती हैं वो तलाक रजाई होती हैं, यानी दो तलाकें ऐसी हैं जिनके बाद शौहर को इस बात का इख्तियार होता है कि पीरियड के दरमियान में उस तीन जो हैज का इद्दत है उस इद्दत के दरमियान में चाहे तो अपना तलाक वापस ले सकता है। और तीसरी जो तलाक होती है वो होती है तलाक बाइन। बाइन का मतलब जिससे तलाक में रुजू का इख्तियार खत्म हो जाता है, अब बंदे को तलाक वापस लेने का इख्तियार नहीं होता। तो यहां खास किसकी बात हो रही है? उस तलाक की बात हो रही है जो तलाक रजाई है, जिसमें शोहर को इख्तियार है कि वो तलाक वापस ले सकता है। बताया जा रहा है कि तलाक की इद्दत क्या है। फरमाया जा रहा है वल मुतल्लका, तो वो औरतें जिनको रजाई तलाक हुई है, या तरबस ना, वो अपने आप को रोक करके रखेंगी। किस चीज से रोक करके रखेंगी? निकाह करने से। यानी ऐसा नहीं कि इधर आदमी ने तलाक दिया उधर औरत ने जब चाह निकाह कर लिया, ऐसा नहीं होता। हमारे माशरे में बहुत बड़ा मसला है कि लोग दुनिया भर की खुराफात तो सीख लेते हैं, निकाह और तलाक के बेसिक मसाइल नहीं सीखते, और मसले जब उलझ जाते हैं तो आकर के मुफ्ती को परेशान करते हैं। निकाह का तरीका नहीं सीखा, बगैर वली के निकाह कर लिया,
और जब बाद में किसी ने बताया, बच्चे हो गए, तो आके पूछ रहे कि अब इस निकाह का क्या करना है, तलाक का तरीका नहीं पूछा, और बगैर तलाक के औरत ने देखा कि कहीं शादी कर ली, या एक तलाक होती इद्दत के दरमियान में शादी कर ली, और जब मसाइल उलझ गए तो आकर के मुफ्ती को परेशान कर रहे हैं। तो शरीयत का हर हुक्म, उस पर अमल करने से पहले उसके अहकाम और फिक्र को समझ लेना बहुत जरूरी है। इसलिए फुका कहते हैं, ला यजूजू अल इक़दाम अलल फ़ईल हत्ता यारिफ़ हुक्म अल्लाह फी, कि किसी भी काम को करना जायज नहीं है जब तक अल्लाह की जो अहकाम है उसके बारे में सिग्नल लिए जाए। तो तलाक भी अगर शोहर को देना है तो तलाक घट से नहीं दे दी जाती है, कोई हलवा नहीं कि खा लिया उठा करके। एक मरतबा मुफ्ती के सामने बैठे और पूरा प्रोसीजर समझें कि अगर आप बीवी को तलाक देना चाह रहे हैं तो शरीयत ने उसके अहकाम क्या रखे, तलाक देने का सही तरीका कैसे है। जैसे नमाज में आप सीखते हैं ना कि नमाज पढ़ने का क्या सही तरीका है, फिर आप नमाज पढ़ते हैं। आप जैसे हज करने जाते हैं तो पहले सीखते हैं कि भाई हज का ये तरीका है, फिर हज करते हैं। तो अगर तलाक भी देना है तो तलाक के भी बहुत सारे अहकाम हैं, उसके साथ बहुत सारी चीजें जुड़ी हुई हैं। तो पहले किसी मुफ्ती और आलिम के साथ बैठें और सीखें कि तलाक देने का तरीका क्या है, और उसके बाद तलाक दें। क्योंकि अलग अलग हालतों में तलाक की अलग अलग सूरतें हो सकती थी। जो नॉर्मल तलाक की सूरत हाल है वो इस आयत में बयान हो रही है कि भाई नॉर्मल है, औरत को हैज आ रहा है, औरत जो है वो पाक है, तो उसको तलाक दो। शरीयत ने तलाक के बारे में हमको क्या बताया कि भाई पहले तो बुनियादी तौर पर यह कि तलाक जो है वो हालत हैज में आप नहीं दे सकते, हालत हैज में तलाक देना मना है, जैसा कि इससे पहले भी दुरुस्त में ये बात आई है कि हालत हैज में तलाक नहीं दे सकते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे हदीसों में फरमाया, जो कुरान की आयत है, फतल्लिकुहुन्ना लिइद्दतिहिन्ना, औरतों का जो पीरियड है तलाक देने का उसमें तलाक दें जो इद्दत है उनकी। और इद्दत क्या है, अल्लाह ने फरमाया ताहिरम मिन गैरी जिमाइन, कि तलाक देने के लिए दो शर्तें हैं, यानी दो हालतें हैं जिसमें औरत को तलाक देना जायज होता है। पहला ये कि वो पाक होनी चाहिए, पाक होने का मतलब अगर वो नापाक है, हालत हैज में है या हालत निफास में है, इस हालत में उसको तलाक नहीं हो सकती। दूसरा, पाक होने के साथ साथ ये भी शर्त है कि उस पाकी में शौहर ने औरत से हमबिस्तरी ना की हो। तलाक में सबसे पहले ये बात समझना जरूरी कि तलाक कब देना है। तलाक दो सूरतों में देना है, नहीं, दो सूरतों में तलाक जायज है और दो सूरतों में तलाक नहीं जायज है। दो सूरतें कौन सी हैं जिनमें तलाक जायज नहीं है, हालत हैज में तलाक नहीं दे सकता, ऐसे पाकी में तलाक नहीं दे सकता जिसमें उसने औरत से हमबिस्तरी कर ली हो। मिसाल के तौर पर एक औरत को मान लीजिए 24 तारीख को हैज आता है और 30 तारीख तक उसका हैज रहता है, नॉर्मल एक मिसाल के तौर पर मैं बता रहा हूं। तो अब 24 से 30 तक के उसको तलाक नहीं दे सकता जो हालत हैज में, जो उसकी जो है मंथली उसकी पीरियड का टाइम है, हैज खत्म हो गया। अब हैज खत्म होने के बाद अल्लाह ने फरमाया मिन गैरी जिमाइन, ऐसी पाकी में भी तलाक नहीं दे सकता जिसमें उसने अपनी बीवी से हमबिस्तरी की। मान लीजिए 1 तारीख से 7 तारीख तक के हैज आ रहा है तो 1 से 7 के बीच में तलाक नहीं दे सकता। 7 को औरत पाक हो गई, उसने गुस्ल कर लिया, और 8 तारीख को शोहर ने हमबिस्तरी कर लिया। अब उसके बाद 8 के बाद से लेकर के फिर 30 तारीख तक के शोहर अपनी बीवी को तलाक नहीं दे सकता, क्योंकि उस दौर में उसने हमबिस्तरी कर ली है। उसको वो पूरे दौर, मान लीजिए किसी मसले में झगड़ा हो गया, 15 तारीख को झगड़ा हो गया, लेकिन अभी 8 तारीख को जो पिछला हैज गुजरा है उसके बाद वो हमबिस्तरी कर चुका है, अब ये तलाक नहीं दे सकता अपनी बीवी को, क्योंकि ऐसे तौहर में है जिस तौहर में उसने अपनी बीवी के साथ हमबिस्तरी कर ली है। इसको क्या करना पड़ेगा, इंतजार करना पड़ेगा। किस बात का इंतजार करना पड़ेगा, कि औरत का ये तौहर खत्म हो, तौहर खत्म होने के बाद फिर से उसको हैज आए, और हैज आने के बाद जब दोबारा वो हैज से पाक होगी तो हमबिस्तरी किए बगैर उसको तलाक देगा। जिस तौहर में हमबिस्तरी की उसमें तलाक नहीं देगा। अच्छा, इसमें शरीयत की बहुत सारी हिकमतें भी हैं। हालत हैज में तलाक देने से इसलिए मना किया गया क्योंकि हैज की हालत में औरत चिड़चिड़ी होती है, उसके हार्मोन जो है वो बुरी तरह से ऊपर नीचे हो रहे होते हैं, तो हो सकता है कि जो बदखुल्की जिसकी वजह से वो तलाक देना चाह रहा है, जो बदजमानी हो गई जिसकी वजह से वो तलाक देना चाह रहा है, हो सकता है वो उसके उस हैज की वजह से हो, वो उसकी नॉर्मल हालत नहीं होती, तो इसलिए उसमें तलाक नहीं दे सकता। और मर्द की भी रगबत औरत से कम होती है, क्योंकि हालत हैज में तो उसे बिस्तरी नहीं कर रहा, उससे फायदा नहीं उठा पा रहा है, तो मर्द की रगबत भी कम हो जाती है, तो हो सकता है इस वजह से तलाक दे रहा हो, तो अल्लाह ताला ने कहा इसमें रुक जाओ। और अगर हैज के बाद हम बिस्तरी कर ली है, अब उसके बाद तलाक देना चाह रहे हैं, तो मतलब ये कि मसला बहुत बड़ा नहीं है। अभी अगर हम बिस्तरी किया है, इसी महीने में हम बिस्तरी किया है और फिर झगड़ा हो गया, इसका मतलब मसला बहुत बड़ा नहीं है, कोई मसला वक्ती मसला है, कोई वक्ती टेंशन है, इस वजह से वो तलाक देना चाह रहे हैं, तो अभी वो रुक जाए। वल्लाही मैं तो कई सालों से, यानी 16-17 सालों से मैं तलाक और खुला के मामला देख रहा हूँ। सिर्फ ये दो अहकाम अगर हम समझ लेना तलाक के, 90% हमारे माशरे में तलाक ही नहीं होगी। कि हैज की हालत में तलाक नहीं देना है,
ऐसे तौर में तलाक नहीं देना जिसमें हम बिस्तर ही ना की हो, क्योंकि नॉर्मली हमारे जो शोहर होते हैं उनकी 3-4 बीवियां तो होती नहीं है, तो नॉर्मली ये होता है जितने भी केसेस हमारे पास आते हैं नॉर्मली ये होता है कि हालत हैज के बाद अगर औरत पास हुई है तो शोहर ने हमबिस्तरी कर ली होती है, तो बेशतर मामला में तो तलाक वाकई नहीं होता है। तो दो शर्तें तो ये रखी गई, यानी दो हालात ऐसी हैं जिनमें तलाक नहीं दे सकता और दो हालात ऐसी हैं जिनमें तलाक दे सकता है। पहला क्या, अगर तौहर में हमबिस्तरी नहीं की है तो तलाक दे सकता है। दूसरा, अगर औरत प्रेग्नेंट है, प्रेग्नेंसी में, तो तलाक दे सकता है। पहली चीज ये याद रखनी, तलाक कब देनी है। मैं ये अहकाम तलाक इसलिए, तलाक के अहकाम बयान करने का फायदा ये होता है कि मुआशरे में तलाक कम हो जाती है। जितना लोगों को तलाक देने का सही तरीका पता होगा उतना ही तलाक मुआशरे कम होगी। तो दो हालत है जिनमें तलाक नहीं दे सकता, हालत हैज में तलाक नहीं दे सकता, ऐसी बाकी में तलाक नहीं दे सकता जिसमें हमबिस्तरी की है, और दो हालतें हैं जिनमें तलाक दे सकता है, ऐसी बाकी जिसमें हमबिस्तरी की है उसमें तलाक दे सकता है। मान लीजिए कि पाक हुई थी, हमबिस्तरी कर लिया और औरत प्रेग्नेंट हो गई, अब प्रेगनेंसी में तलाक दे सकता है। तो दो हालतें जिनमें तलाक दे सकता है, एक तलाक देगा। एक गलतफहमी जो बहुत बड़ी है वो दूर करना भी जरूरी है कि बहुत सारे लोग समझते हैं कि जब तक कि हम 3 मरतबा तलाक का लफ्ज बोल ना दें औरत अलग नहीं हो सकती, जुदा नहीं हो सकती। ऐसी बात नहीं, औरत को जुदा करने के लिए, अलग करने के लिए बैक वक्त 3 तलाक देना जरूरी नहीं है। होगी कि नहीं होगी ये बात का मसला, ये इख्तलाफी मसला कि अगर एक साथ 3 तलाक दे दिया तो तलाक होगी कि नहीं होगी, अभी मैं इस पर नहीं आ रहा, इस पर इंशाल्लाह हम अगली आयत में गुफ्तगू करेंगे। फिलहाल सवाल यह है कि अगर एक आदमी अपनी बीवी के साथ नहीं रहना चाहता, उसको शिकायत है, उसने सारी कोशिशें करके देख ली लेकिन नहीं जम रहा है, उसको छोड़ना ही है, तो क्या ये जरूरी है कि एक बार में 3 तलाक दे? नहीं जरूरी है। एक बार में 1 तलाक देकर की भी बीवी को अपने आप से जुदा कर सकता है। करना क्या होगा उसको, मान लीजिए औरत को हैज आ रहा है, वो पाक है, प्रेग्नेंट नहीं है, तो क्या करेगा वो, हैज खत्म हुआ, हैज खत्म होने के बाद जैसे औरत पाक हुई उस पाकी में कभी भी उसको 1 तलाक दे देगा। 1 तलाक दे दिया, ये कौन सी तलाक है, रजाई तलाक, जिसको रिवोक कर सकता है वो। 1 तलाक दे दिया, अब क्या है, औरत इद्दत शुरू हो गई, जैसे ही तलाक दिया वैसे ही औरत की इद्दत शुरू हो गई। अब क्या होगा, इद्दत शुरू होते ही पहला हैज आया, हैज खत्म हो गया, वो पाक हो गई, अभी 1 हैज हुआ, फिर दूसरा तौर खत्म हुआ, दूसरा हैज आया, वो भी पाक हो गई, 2 हैज खत्म हो गया, तीसरा हैज आया और तीसरा हैज भी खत्म हो गया। जैसे ही तीसरा हैज खत्म होगा औरत और मर्द के दरमियान जुदाई हो जाएगी। 3 हैज खत्म होने से पहले वो उसकी बीवी थी, जब तक कि 3 हैज खत्म नहीं हुआ था वो उसकी बीवी थी, उसके निकाह में थी, वो अपने शौहर के घर में रहेगी, शौहर के लिए सजेगी, सवरेगी, उसको मनाने की कोशिश करेगी। 3 हैज के दरमियान में जो इद्दत का पीरियड है, हैजा औरत जो 3 हैज जिसको हैज आता हो उसको 3 हैज का पीरियड है उसका, इस इद्दत के दरमियान में शौहर साथ में रहेगी, बीवी उसको मनाने की कोशिश करेगी, शौहर के घर में रहेगी, बीवी का नफका शौहर पे वाजिब है। इस दरमियान में शौहर का इंतकाल हो गया तो शौहर की जायदाद में बीवी को हिस्सा भी मिलेगा, बीवी का इंतकाल हो गया तो शौहर को उसकी जायदाद में हिस्सा मिलेगा, सारा सब कुछ बाकी रहेगा। कब तक? 3 हैज आने तक, 3 हैज की इद्दत है। जैसे ही तीसरा हैज खत्म हुआ, अब दोनों खत्म, दोनों का रिश्ता खत्म, अब ये इसके लिए नामहरम हो गया, वो उसके लिए नामहरम हो गई, दोनों जुदा कर दिए जाएंगे और औरत को अब इजाजत होगी कि वो किसी और मर्द से निकाह कर सकती है। और ये सब कुछ कैसे हुआ, सिर्फ 1 तलाक की वजह से हुआ, उसने सिर्फ 1 तलाक दी थी, और ये सबसे बेहतर तरीका तलाक देने का है, सुन्नत तरीका तलाक देने का है, और तमाम उम्मत के उलमा का इस पर इजमा है कि ये तलाक हो जाएगी। इसमें हनफी, अहले हदीस, शाफई का कोई इख्तिलाफ इसमें नहीं है कि 1 तलाक हो जाएगी, इख्तिलाफ किसी चीज में वो आगे मैं बताऊंगा इंशाल्लाह ताला। तो ये तरीका तलाक देने का है, 1 तलाक दे दिया, अल्लाह ताला यहाँ पे उसी रजाई तलाक के बारे में गुफ्तगू करते फरमा रहे, वल मुतल्लकातो यतरब्बसना, जो तलाक शुदा औरतें हैं, तलाक याफ्ता औरतें हैं, जिन औरतों को तलाक हो गई है, यतरब्बसना, तरब्बस का मतलब होता है इंतजार करना, अपने आप को रोक करके रखना, क्योंकि औरत के दिल में चाहत होती है निकाह करने की। उलमा ने तरब्बस के लफ्ज से इस्तेदलाल किया कि औरत के अंदर निकाह की चाहत होती है, वो शौहर को चाहती है, वो अकेला नहीं रहना चाहती, तो अगर उसको इख्तियार दे दिया जाता तो वो रोकती नहीं, वो इधर तलाक हुआ उधर किसी से निकाह कर लेती, खासतौर पर उस माशरे में जहां आसानी के साथ मुतल्लक औरतों के निकाह हो जाते थे। लेकिन ऐसा नहीं है, तुमको अपने आप को रोक करके रखना है, कंट्रोल करना है अपने आप को, निकाह से बचाना है अपने आप को। कब तक ये बचाना है? सलासता कुरू, 3 हैज तक के। अब ये कुरू का लफ्ज है ना, ये उन अल्फाज में से है जो मुश्तरक अल्फाज, यानी एक लफ्ज के बाद मरतबा दो माना होते हैं ना, तो अरबी में ऐसे बहुत सारे अल्फाज हैं जो एक ही लफ्ज होता है दो मानों पर, वो दोनों माने उसके होते हैं,
जैसे बै और इश्तरा आपस में एक दूसरे के लिए हम माना आते हैं, कभी बै बोल करके बै बेचना मुराद लिया जाता है, कभी खरीदना मुराद लिया जाता है, इश्तरा बोल करके कभी बेचना मुराद लिया जाता है, कभी खरीदना मुराद लिया जाता है। तो बहुत सारे अल्फाज जो है ना वो मुश्तरक होते हैं, इसके अंदर दो माने पाए जाते हैं। कुरू भी जो है ना वो मुश्तरक लफ्ज है, यानी उसके अंदर तुहर का माना भी पाया जाता है और हैज का माना भी पाया जाता है। कुरू का मतलब होता है पाकी और कुरू का मतलब होता है हैज, दोनों माना होता है। इसलिए फुकहा के यहाँ पे शदीद इख्तिलाफ है, और आमतौर पर जब हम फुकहा के इख्तिलाफ की बहसें पढ़ते हैं तो ये आयत अक्सर पेश की जाती है, क्योंकि इस इख्तिलाफ का बड़ा गहरा ताल्लुक जो है ना वो अहकाम पर पड़ता है। इमाम अहमद का मशहूर कौल और अहनाफ के यहाँ भी कुरू का मतलब होता है हैज, जबकि मालकिया और शवाफे इनके यहाँ कुरू का मतलब होता है तोहर। तो शवाफे जो है वो ये फतवा देते हैं कि इद्दत जो है वो तीन तोहर है, वो तीन हैज को इद्दत नहीं बोलते, वो तीन तोहर को इद्दत बोलते हैं। यानी औरत को तलाक दिया गया, एक तोहर खत्म हुआ, दूसरा तोहर खत्म हुआ, वो कहते हैं तीसरा तोहर जैसे ही खत्म होगा और हैज आएगा वैसे ही औरत अपने पहले शौहर के ऊपर हराम हो जाएगी, अब वो तीसरे हैज में किसी से निकाह कर सकती है। जबकि अहनाफ ये कहते हैं कि नहीं, कुरू से मुराद हैज है, तो एक हैज, दूसरा हैज और तीसरा हैज जब आएगा तब निकाह खत्म नहीं होगा, बल्कि तीसरे हैज से जब वो पाक हो जाएगी तब निकाह खत्म होगा। ये मशहूर इख्तिलाफ है और दोनों तरफ सहाबा की भी जमातें, सहाबा में से एक तबका वो है जो कुरू से मुराद हैज मानता है, हजरत आयशा वगैरह, और एक बड़ा तबका ऐसा भी है जो कुरू से मुराद तोहर मानता है। पर जब हम हदीसें पढ़ते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और बहुत सारे मामलात पर गौर करते हैं तो हमको ये पता चलता है कि कुरू से मुराद इंशाअल्लाह ताला सही कौल के मुताबिक हैज है। और इसलिए ये उन जो है इख्तिलाफी मसाइल में से जिसमें अहले हदीस उलमा बिल उमूम शाफई मसलक के खिलाफ हनफी मसलक के मुताबिक फतवा देते हैं। देखिए हमारा मसलक जो है ना वो ये है कि अगर इमाम में इख्तिलाफ हो जाए तो हम ये नहीं देखेंगे कि किस इमाम का क्या कौल है, हम ये देखेंगे किस इमाम की क्या दलील है। हम कौल नहीं देखते, हम दलील देखते हैं, और जिस इमाम का कौल दलील के ज्यादा मुआफिक होता है उसका हुक्म कबूल कर लेते हैं और उसके कौल के मुताबिक फतवा देते हैं। हम ये नहीं देखते कि ये बात इमाम शाफी ने की, अहमद इब्न हंबल ने कही, इमाम मालिक ने की, अबू हनीफा ने की, हम ये कहते हैं कि जिसने भी कही है दलील क्या दी है और किसकी दलील है जो ज्यादा कवी है। तो इस मामले में गर्चे शवाफी और अहनाफ में इख्तिलाफ है लेकिन दलीलें अहनाफ की ज्यादा कवी हैं। उसमें तो भाई सबसे पहली मशहूर जो है ना वो हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हायजा औरत के बारे में फरमाया तजलिसु अय्याम अकराइहा, कि औरत जो है वो अपने कुरू के अय्याम में बैठी रहेगी, नमाज रोजा नहीं करेगी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरू से मुराद यहाँ पर हैज लिया है, तो इससे भी ये पता चलता है कि कुरू से मुराद हैज होता है। उसके अलावा एक दलील ये दी गई कि भाई इद्दत का मकसद होता है औरत के रहीम में जो उसका वूम है, उसकी बच्चादानी है, उसको चेक करना कि उसमें कहीं हमल तो नहीं रह गया है, और हमल चेक करने के लिए हैज देखा जाता है। हैज आना इस बात की दलील होती है उसका पेट खाली है, हमल नहीं रह गया, इसलिए भी कुरू से मुराद हैज होना चाहिए। तीसरी चीज उलमा ने बड़ी प्यारी कही है, बड़ा खूबसूरत से इस्तेदलाल है, ये कहा है कि भाई अगर हम तोहर शुमार करें, कुरू से कहेंगे तोहर मुराद है, तो मान लीजिए ऐसी जब बोर्ड होती तो समझाने में आसानी होती, पर आसानी से आप समझिए, मान लीजिए जनवरी का महीना है, एक तारीख को औरत को हैज आया, सात तारीख को वो पाक हो गई, अब उसके बाद पंद्रह तारीख को शौहर ने तलाक दे दी। अब शाफई मसले के मुताबिक क्या है, जनवरी का तौर गुजरा, फिर उसको फरवरी में एक हैज आया, फिर फरवरी का भी तौर गुजर गया, फिर उसको मार्च में हैज आया और मार्च का भी तौर गुजर गया, तो जैसे ही मार्च का तौर गुजरेगा, मार्च की 30 तारीख को उनके हिसाब से हैज आने से पहले ही जैसे ही उसको हैज आया रिश्ता खत्म हो जाएगा और तलाक वाकई हो जाएगी, शवाफे का ये कहना है। अहनाफ का क्या कहना है, नहीं, जनवरी का तोहर उसका है, जब जनवरी के बाद फिर फरवरी का हैज आएगा, फिर मार्च में हैज आएगा, फिर अप्रैल में जब हैज उसका खत्म होगा तब निकाह खत्म होगा। तो अहनाफ शवाफे की रद्द में ये कहते हैं कि अगर शवाफे की बात मान ली जाए तो अल्लाह ताला ने फरमाया तीन कुरू तक इंतजार करो, तो तोहर तो तीन नहीं हो रहे, मुकम्मल तीन तोहर नहीं हो रहे। क्यों नहीं तीन तोहर हो रहे, क्योंकि मान लीजिए सात जनवरी को औरत को हैज आया था और पंद्रह तारीख को शौहर ने तलाक दी, तो पंद्रह तारीख को जो तलाक दी उसमें जो तोहर है वो तो अधूरा ही रह गया, उसमें तो यानी पंद्रह तारीख से पहले वो इद्दत में थी नहीं, पंद्रह तारीख के बाद उसकी इद्दत शुरू हुई। अल्लाह ने फरमाया सलासत कुरू, तीन कुरू तक को इंतजार करेगी, अगर हैज मुराद लेंगे तो तीन हैज तो हो गए पर तीन तोहर नहीं हुए, क्योंकि तोहर तो ये पहला वाला जो तोहर है वो तो आधा ही रह गया, अधूरा ही रह गया, तो उसका तो ढाई तोहर ही हुआ, क्या कुछ ना कुछ तोहर कम हो जाएगा। तो ये भी दलील दी गई है इस बात पर कि कुरू से मुराद तोहर नहीं है बल्कि हैज है। अमूमन तौर पर हमारे यहाँ उलमा जो है वो कुरू से हैज ही मुराद लेते हैं, जमहूर की राय यही कि कुरू से मुराद
हैज है तो तीन हैज तक के औरत इंतजार करेगी, इसका मतलब ये कि तीन हैज तक के आदमी तो तलाक जो है ना बड़ी बड़ी चीज है, बड़ा फैसला होता है और बहुत अहम फैसला होता है। आदमी ने एक औरत को निकाह करने के बाद फैसला कर लिया कि अपने निकाह में नहीं रखेगा, ये रिश्ता ऐसा रिश्ता नहीं होना चाहिए कि सडनली खत्म कर दिया जाए, और जैसे ही खत्म कर दिया जाए इंसान को सोचने समझने का कोई इख्तियार बाकी ना बचे, क्योंकि रिश्ता बहुत अहम है। तो शरीयत ये चाहती है कि दो चांस आदमी को दिए जाए रुजू करने के, वापस लेने के अपना फैसला। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि दो तलाक तो ऐसी हैं जिनमें इंसान को इख्तियार होगा कि वो अपने फैसले पर दोबारा गौर कर सकता है। तो ये तरबस ना बिनफुसहिन ना सलासत कुरू, तीन हैज तक के औरतें अपने आप को रोक करके रखेंगी। वला यहिल्लु लहुन्ना अन यक्तुमना मा खलकल्लाहु फी अरहामिहिन्ना, और उनके लिए हलाल नहीं है कि अल्लाह ताला ने उनके रहीम में, उनके पेट में, उनके वूम्स में जो भी पैदा किया है वो उसको छुपाएं। इन कुन्ना युमिन्ना बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी, अगर वो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पे ईमान रखती हैं तो, यानी अगर अल्लाह ताला ने मान लीजिए किसी शोहर को, किसी शोहर ने अपनी बीवी को तलाक दे दी और तलाक के बाद वो औरत उसके पेट में बच्चा है और वो हामिला है, अब औरत भी ये नहीं चाहती कि वो शोहर के पास है तो वो छुपा नहीं सकती कि नहीं, ताकि जल्दी से उसकी तलाक खत्म हो जाए और इद्दत खत्म हो जाए वो झूठ बोल दे कि हाँ मुझे हैज आ गया, तीन बार हैज आ गया, अब मैं अलग हो रही हूँ, और पेट में जो बच्चा है वो छुपा करके रखा बताए नहीं और दूसरे आदमी से निकाह कर लिया। अब इससे क्या होगा, नसब खलत हो जाएगा, यानी बच्चा किसी और का है और निस्बत किसी और को मिल रही है, शरहान ये जायज नहीं है। शरीयत पांच मकासिद जो शरीयत के हैं जिनकी तहफ्फुज के लिए, पांच ऐसी चीजें हैं जिनके तहफ्फुज के लिए शरीयत के सारे अहकाम जो नाजिल हुए, पांच में से किसी चीज के तहफ्फुज के लिए नाजिल हुए, उसमें से एक नसब भी है, नस्ल की हिफाजत करना, नसब की हिफाजत करना। तो अगर औरतें प्रेगनेंसी के बारे में नहीं बताएं तो क्या होगा, नसब खलत हो सकता है। तो शरीयत ये कह रही है कि अगर कोई औरत जो है ना, अब क्योंकि इस मामले में औरत ही की गवाही मोतबर है, औरत को हैज आया है कि नहीं आया, उसको पाक हो गई कि नहीं पाक हो गई, ये जानने का कोई और रास्ता नहीं है सिवाय औरत के अपने कौल के। तो अल्लाह ताला ने फरमाया औरतें इस मामले में झूठ ना बोलें, अगर वो अल्लाह ताला वो प्रेग्नेंट है अल्लाह ताला के हुक्म से तो बता दें कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, और जब भी उनका हैज आ रहा है तौहर आ रहा है वो बताएं, वो इत्तला दें कि वो हालत हैज में है, हालत तौहर में, फिर से हैज आ गया, वो इत्तला देते रहे, क्योंकि इस पर बहुत सारे अहकाम डिपेंड करते हैं। अगर वो हालत हैज में है तो तलाक नहीं होगी सही कौल के मुताबिक, अगर वो हालत तौहर में है तो तलाक वाकई हो जाएगी, और फिर उसके बाद जो उनको मुसलसल हैज आ रहा है जैसे ही तीसरा हैज खत्म होगा, आप बताइए तीसरे हैज के खत्म होने से ना बहुत सारे अहकाम तब्दील हो जाते, जैसा कि मैंने बताया अगर तीसरे हैज से पहले शोहर का इंतकाल हो गया तो विरासत में उसको हिस्सा मिलेगा, तीसरा हैज खत्म होने के बाद इंतकाल हुआ तो बीवी को विरासत में हिस्सा नहीं मिलेगा। लेकिन अब कैसे पता चलेगा हैज खत्म हुआ कि नहीं खत्म हुआ, इसमें वाहिद मोतबर कौल जो है वो उस औरत का ही होगा, इसलिए औरत के लिए हलाल नहीं कि वो इस मामले में झूठ बोले, उसको सच सच बताना पड़ेगा। हाँ, तीसरा हैज खत्म होते ही अगर उसने निकाह किया तो उसका निकाह वैलिड माना जाएगा, और तीसरा हैज खत्म होने से पहले अगर निकाह कर दिया किसी दूसरे आदमी से तो उसका निकाह वैलिड नहीं होगा। बहुत सारे ऐसे अहकाम है जो इससे जुड़े हुए हैं। तीसरा हैज खत्म होने से पहले अगर शौहर ने रुजू कर लिया तो उसका रुजू सही माना जाएगा, वो आपस से औरत उसके निकाह में आ जाएगी, और तीसरा हैज खत्म होने के बाद रुजू किया तो रुजू नहीं माना जाएगा। तो बहुत सारे अहकाम जो है वो इद्दत के खत्म होने से जुड़े हुए, और इद्दत के शुरू होने खत्म होने का मोतबर जरिया मालूम करने का सिर्फ औरत का अपना बयान है, औरत की अपनी गवाही है। इसलिए अल्लाह ने फरमाया जो लोग अल्लाह पर और आखिर दिन पे ईमान रखती हैं वो औरतें वो छुपाएं ना, अगर उनके पेट में प्रेग्नेंट है, वो हामिला है, बच्चा है उनके पेट में, तो वो बता दें, क्योंकि वो बच्चे पर हक उसके बाप का है। वह बुरुलतुहुन्ना अहक्कु बिरद्दिहिन्ना, और उनके शौहर ज्यादा हक रखते हैं रुजू करने का, फी ज़ालिका इस इद्दत के दरमियान में, यानी इस इद्दत के दरमियान में शौहर ने तलाक दे दी अब वो चाह रहा है रुजू करना, तो क्या है शौहर का हक ज्यादा है, मतलब किससे ज्यादा है, शौहर का उसकी बीवी से ज्यादा है। मसलन आदमी ने तलाक दे दी, तौहर में तलाक दी, ऐसी तौहर में तलाक दी जिसमें उसने बिस्तरी नहीं की थी, अब वो वापस अपनी बीवी को लेना चाहता है तो इद्दत के दरमियान में उसको निकाह नहीं करना पड़ेगा। अगर इद्दत के दरमियान में वो रुजू कर रहा है तो बगैर निकाह के उसी को बोल दे मैं अपनी तलाक वापस लेता हूं, रुजू हो गया, इस रुजू को औरत कबूल करे या ना करे कोई फर्क नहीं पड़ता है। जैसे तलाक दी आदमी ने, तलाक औरत कबूल करे या ना करे, अगर आदमी तलाक दे दी तो तलाक वापस हो जाएगी, औरत बोली मैं नहीं कबूल करती तलाक, फर्क नहीं पड़ता। तलाक में औरत का कबूल करना जरूरी नहीं है, जैसा कि खुला में मत का कबूल करना जरूरी है। तो तलाक में औरत बोले मुझे तलाक कबूल नहीं, फर्क नहीं पड़ता, तलाक वाकई हो जाएगी, और फिर तलाक देने के बाद शौहर बोले मैं रुजू करता हूं, औरत बोले मुझे नहीं आना है,
भाई तुमको नहीं आ रहा है, तुम नए सिरे से खुला लो, लेकिन ये शौहर ने जो तलाक दिया था उसने तो उससे रुजू कर लिया, अब दोबारा औरत उसके निकाह में आ गई है। तो अहक जो है वो इसमें तफजील है कि ज्यादा हकदार है, किससे ज्यादा हकदार है, बीवी से ज्यादा हकदार है, बीवी के औलिया से ज्यादा हकदार है। लड़की के घर वाले बोले नहीं हमको अपनी बेटी को नहीं भेजना है, वो ऐसा नहीं बोल सकते, उसकी बीवी हो गई वापस, वो वापस ने उसने तलाक ले ली, उसके निकाह में आ गई है, वो उसकी बीवी है, वो अपनी बीवी को वापस लेके जा सकता है। आपको नहीं रखना है, बीवी को नहीं रहना, नए सिरे से खुला ले वो जा करके। लेकिन अभी तो फिलहाल अगर उसने इद्दत के दरमियान में फी जालिक, ये जो फी जालिक का लफ्ज है इसका मतलब क्या है, ये तरबुस के वक्त में यानी इद्दत के दरमियान में शौहरों, बुरूला, बुरूला का मतलब होता है शौहरों, शौहर की जमा है ना, बाल का मतलब होता है शौहर, जो हजरत आसिया ने कहा था हादा बाली शेखा, ये जो मेरा शौहर है ये बूढ़ा हो चुका है, तो बाल का मतलब होता है शौहर, उसी से बुरूल आता है कि उनके शौहर अहक को ज्यादा हक रखते हैं बेरद्दीहिन्ना उनको दोबारा अपने निकाह में लेने का, अपने तलाक से रुजू करने का, फी जालिका इद्दत के दरमियान में। लेकिन ये रुजू कब होना चाहिए, इन अरादू इस्लाहा, अगर वो इस्लाह चाहते हो, वो सुलह चाहते हो, वो दोबारा अच्छे से रखना चाहते हो, वो बीवी के हुकूक अदा करना चाहते हो। ये नहीं कि इसलिए रुजू कर रहा है कि फिर से सताएगा, उसको पता है कि चीजें दुरुस्त नहीं होने वाली, लेकिन उसको तकलीफ देने के लिए, ईजा के लिए रुजू ना करें, इस्लाह के मकसद से ही रुजू कर सकता है। तो फरमाया वल मुतल्लकात व यतरब्बस ना बिअन्फुसिहिन्ना सलासता कुरू, मुतल्लका औरतें तीन खुरू तक के यानी तीन हैज तक इंतजार करेंगी। वला यहिल्लु लहुन्ना अन यक्तुमना मा खलकल्लाहु फी अरहामिहिन्ना, और उनके लिए हलाल नहीं है कि अल्लाह ताला ने उनके रहम में जो बच्चे रखे हैं उनको वो छुपाएं। इनकुन्ना युमिन्ना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अगर वो अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखती हैं। वबुउलतुहुन्ना अहक्कु बिरद्दिहिन्ना फी ज़ालिक, और उनके शौहर इस इद्दत में रुजू करने का ज्यादा हक रखते हैं। इन अरादु इस्लाहा, अगर वो इस्लाह चाहते हो, आपस में एक दूसरे को जो है वो मोहब्बत से रखना चाहते हो। अच्छा, यहाँ पर रुक करके कुछ चीजें और हम समझ लें कि ये जो इद्दत है ये किन औरतों की इद्दत बयान की गई, ये उन औरतों की इद्दत बयान की गई जो हालत है, जिनको हैज आता है और पाकी की हालत में। अब कुछ औरतें जो है ना वो इसके अलावा हैं, पहली तो ये रजई तलाक की इद्दत होती है, दूसरा जो है ना वो ऐसी औरत है जिसको तलाक बाइन हो गया, उसके शौहर ने तीसरी तलाक दी है। तीसरी तलाक के बारे में उमूमी तौर पर तो उलमा नहीं कहा कि तीसरी तलाक की इद्दत भी तीन हैज होगी, लेकिन शेखुल इस्लाम वगैरह ने कहा है कि कोई वाजह दलील इस बात की नहीं मौजूद है कि तीसरी तलाक के बाद इद्दत कितनी होगी, क्योंकि यहाँ पे जिस इद्दत की बात हो रही है वो रजाई तलाक की बात हो रही है। और अगर तलाक बाइन है यानी दो मरतबा रुजू करने के बाद फिर तीसरी मरतबा तलाक दिया है तो ऐसी सूरत में तलाक बाइन है, तो शेखुल इस्लाम कहते हैं कि इस मसले में बाज लोगों ने कहा है कि इजमाई मसला है, तो अगर इजमा साबित हो जाए तो ठीक है क्योंकि वो तो हुज्जत है, और अगर इसमें इजमा नहीं है तो शेखुल इस्लाम कहते हैं कि बेहतर फिर यही है कि तलाके बाइन की इद्दत एक हैज रखी जाए, क्योंकि अगर एक मरतबा तलाक दे दिया तो रुजू, तीसरी मरतबा तलाक दे दिया तो क्योंकि रुजू का कोई रास्ता नहीं है, तो सिर्फ एक हैज की तलाक, एक हैज की इद्दत रखी जाए ये देखने के लिए कि औरत हामला है कि नहीं हामला है, ये शेखुल इस्लाम का फतवा है। तीसरा, अब ऐसा भी हो सकता है कि औरत हामला है, भाई जिस औरत को हैज आ रहा है उसको तो तीन महीना हैज आएगा तो पता चल जाएगा, पर अगर औरत हामिला है तो उसकी इद्दत कितनी होगी, क्योंकि उसको तो हैज आ ही नहीं रहा। तो फरमा अल्लाह ने कुरान में फरमाया वउलातुल अहमाली अजलहुन्ना अन यज़ना हमलहुन्ना, जो हामिला औरतें हैं, प्रेग्नेंट औरतें हैं, उनकी इद्दत क्या है, वज़ए हमल, प्रेगनेंसी को डिलीवर कर दें, जब बच्चे को डिलीवर कर दें तो फिर उनका इद्दत खत्म होगी। यानी कि शौहर ने तलाक दे दी, औरत हामिला है, मान लीजिए पहले ही महीने में तलाक दे दी, औरत हामिला है, एक महीने का उसको हमल है, तो पूरा नौ महीना उसको इद्दत गुजारनी है औरत को, यानी इस पूरे नौ महीने के दरमियान में शौहर को इख्तियार है कि वो रुजू कर ले, और नौ महीने तक के वो उसके घर में रहेगी, उसके लिए बनेगी, सवरेगी, लेकिन जैसे ही डिलीवरी होगी वैसे ही निकाह खत्म हो जाएगा। मान लीजिए नवे महीने में ही तलाक दे दी, नौवा महीना चल रहा था प्रेगनेंसी का, तलाक दे दी तो एक ही महीने की उसके पास मौका बचेगा, अगर जैसे ही डिलीवरी होगी वैसे ही, मान लीजिए आज तलाक दी कल डिलीवरी हो गई तो एक दिन में ही इद्दत खत्म हो जाएगी। हामिला औरत की इद्दत यानी हालत हैज में औरत है तो उसकी इद्दत कितनी है, रजई तलाक में इद्दत तीन, जो हैज यानी जिसको हैज आता है, हामला नहीं है उसकी इद्दत तो तीन हैज है, अगर हामला है तो उसकी इद्दत कितनी है, उलातुल हमालिया जो होना वजह हमल उसकी इद्दत यानी डिलीवरी। तीसरी, वो औरतें जिनको हैज नहीं आता यानी ज्यादा उम्र हो गया है, हैज आना बंद हो गया है, तो ऐसी औरत के लिए भी क्या मसला है ना, जिस औरत को हैज आ रहा है उसका तो पता चल जा रहा है कि दिन हैज की इद्दत है। तो चौथी सूरत है ऐसी औरत जिसको हैज आता ही नहीं, वो जो है वो वल्लाई, उनके बारे में अल्लाह ने फरमाया वल्लाई यही मिन निसाइकुम, और वो औरतें
जो हैज से मायूस हो चुकी हैं, इनको आयसा औरत कहा जाता है, नहीं इतनी उम्र हो गई कि उनका हैज आना बंद हो गया है, तो अगर तुम उनको तलाक दो फइद्दतुहुन्ना सलासतु अशहुर, हाँ तो उनकी इद्दत क्या है, तीन हैज, यानी तीन हैज तक के वो इंतजार करेंगी, और तीन हैज तीन महीने उनकी इद्दत, फइद्दतुहुन्ना सलासतु अशहुर, उनकी इद्दत है तीन महीने। पांचवी औरत वो है जिस औरत को अभी शौहर ने छुआ ही नहीं था, कोई दुखूल ही नहीं हुआ था और विदाई नहीं हुई थी, सिर्फ निकाह हुआ था और तलाक दे दी। तो अगर सिर्फ निकाह हुआ है और तलाक दे दी है तो उसकी कोई भी इद्दत नहीं है, उसको इद्दत नहीं गुजारनी पड़ेगी, क्योंकि इद्दत तो असल में उस औरत को गुजारनी पड़ती है जिसकी विदाई हो चुकी है, शौहर से वो खलवत में आ चुकी है। खलवत का मतलब यह है, यानी हम बिस्तरी करना जरूरी नहीं है, लेकिन अगर मियाँ बीवी एक कमरे में बंद हो गए तो फिर इद्दत वाजिब होती है, लेकिन अगर विदाई नहीं हुई है, खलवत नहीं हुई, अकेले में मिले नहीं है दूसरे से, तो उन पर कोई इद्दत नहीं है। अल्लाह ने फरमाया या अल्लज़ीना आमनू इज़ा नकहतुमुल मुमिनात सुम्मा तल्लक्तुमुहुन्ना मिन क़ब्ल अन तमस्सुहुन्ना फमा लकुम अलैहिन्ना मिन इद्दतिन तअतद्दूनहा, सूरह अज़ाब आयत नंबर 49 है कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, जब तुम मोमिना औरतों से निकाह करो, सुम्मा तल्लक्तुमुहुन्ना मिन क़ब्ल अन तमस्सुहुन्ना, और उनको छूने से पहले ही उनको तलाक दे दो, फमा लकुम अलैहिन्ना मिन इद्दतिन तअतद्दूनहा, तो फिर उनके ऊपर कोई भी इद्दत नहीं है जो वो गुजारेंगी। तो ये पांचवी सूरत हो गई। छठी सूरत है ऐसी औरत जो बेवा है, उसकी इद्दत क्या है, तो बेवा औरत की इद्दत क्या है, चार महीना दस दिन की इद्दत है। सातवीं खुला की इद्दत है, यानी कि इद्दत की अलग अलग सूरतें हैं जो मैंने यहाँ पर जिक्र कर दी है। खुला की इद्दत कितनी है, एक हैज की, यानी अगर किसी औरत को खुला हो गया है तो वो सिर्फ एक हैज तक के इद्दत गुजारेगी, ये देखने के लिए कि उसके पेट में कोई अमल है कि नहीं है, और एक इद्दत के बाद फिर वो दूसरा निकाह कर सकती है। आठवां जो है वो लौंडी की इद्दत है, और लौंडी के बारे में इजमा है इमाम इब्न मुजीर नकल किया है कि लौंडी की इद्दत दो हैज है, आम औरतों की इद्दत तीन हैज है, लेकिन पुराने जमाने जो लौंडियां होती थी उनको अगर तलाक हो जाए तो उनकी इद्दत जो है वो दो हैज है। तो ये आठ इद्दत की आठ अलग अलग किस्में हैं। तलाक रजी की इद्दत तीन हैज है, तलाक बाइन की इद्दत भी बिल उमूम उलमा ने तीन हैज कही, शेख इस्लाम ने कहा कि वो एक हैज भी हो सकती है अगर इजमा नहीं है तो। हामिला औरत की इद्दत वज़े हमल है, जिस औरत को इद्दत हैज ना आता उसकी इद्दत तीन महीने है, जिस औरत का दुखूल ही ना हुआ उसके ऊपर कोई इद्दत नहीं है। बेवा की इद्दत चार महीना दस दिन है, ये सबसे लंबी इद्दत है और इसके अहकाम भी और इद्दतों से मुख्तलिफ है। खुला की इद्दत एक हैज है और लौंडी की इद्दत दो हैज है। तो ये इद्दत के इतने में जहां तक कि मैं समझता हूँ कि ये इद्दत की इतनी ही आठ सूरतें होती हैं, इसके अलावा इद्दत की और कोई सूरत नहीं है। बहरहाल तो फरमाया कि उनके शौहर इद्दत के दरमियान में रुजू कर ले। अब ये क्या हो गया, तलाक दी, तलाक देने के बाद इद्दत के दरमियान या तो रुजू कर ले, एक तलाक दी थी, अब या तो इद्दत के दरमियान रुजू कर ले और इद्दत खत्म हो गई तो रुजू नहीं कर सकता। मतलब एक औरत को जनवरी में तलाक दी थी, फरवरी मार्च अप्रैल, अप्रैल में उसका हैज आया, हैज खत्म हो गया, अभी उसको औरत नहीं रहेगी। अगर अप्रैल में हैज से पहले अगर रुजू कर दे तो रुजू कर लेगा, अब हैज खत्म हो गया, इद्दत खत्म हो गई, अब क्या करना है। अब शौहर बोलता है नहीं मैं वापस निकाह करना चाहता हूँ, बीवी बोल रही है कि मुझे तुम्हारे निकाह में दोबारा नहीं आना है, तो अब निकाह नहीं होगा। इद्दत खत्म होने के बाद, इद्दत खत्म होने से पहले रुजू है और इद्दत खत्म होने के बाद निकाह है, ये भी याद रखें बहुत अहम हुक्म है कि इद्दत से पहले शौहर रुजू करेगा, रुजू में निकाह नहीं करना पड़ता, सिर्फ आदमी बोल दे मैं अपनी तलाक को वापस ले रहा हूँ, तलाक हो जाएगा वापस उसके, लेकिन अगर इद्दत खत्म हो गई तो अब रुजू नहीं है, अब नए सिरे से निकाह है, अब उसको दोबारा उस लड़की के वली को पैगाम भेजना पड़ेगा कि इद्दत खत्म हो गई, मैंने रुजू नहीं किया, लेकिन अब मैं दोबारा इस औरत से निकाह करना चाहता हूँ। वली गौर करेगा, अपनी बेटी से पूछेगा, बेटी भी अगर तैयार है, वली भी अगर रेडी है, तो नए सिरे से फिर निकाह होगा, ईजा वो कबूल होगा, नए सिरे से महर उसको रखा जाएगा, सारा जो प्रोसीजर होता है निकाह का वो सारा होगा, वलीमा होगा और फिर दोबारा उसकी बीवी बनेगी। लेकिन रुजू कर ले या निकाह कर ले, दो हैज अल्लाह ताला ने उसके लिए रखा था, उसमें से एक चांस उसका खत्म हो गया, दो चांस उसके पास रुजू के रखे थे, एक चांस उसका खत्म हो गया, अब उसके पास दो गोलियां थी, एक गोली और बची है निकाह की। मान लीजिए फिर से उसने रुजू कर लिया इद्दत के दरमियान में, या इद्दत खत्म होने के बाद फिर से निकाह किया, अब एक जो उसकी लाइफ लाइन थी वो खत्म हो चुकी है, फिर से दोनों साथ में रह रहे हैं, फिर किसी मसले में इख्तिलाफ हो गया, फिर इसने तलाक दे दिया, सही तरीके से तलाक दिया, यानी हालत तोहर में तलाक दिया, और ऐसे तोहर में तलाक दिया जिसमें उसने औरत से बिस्तरी नहीं किया था, फिर उसका वो दूसरा जो तलाक का चांस था वो भी खत्म हो गया। पर दो तलाक ऐसी है जिसमें वो रुजू कर सकता है, तो दोबारा उसका एक पीरियड शुरू होगा, उसका जो इद्दत है वो शुरू होगी, और अब फिर से उसके पास इख्तियार है, या तो इद्दत के दरमियान में रुजू कर ले या इद्दत खत्म होने के बाद नए सिरे से निकाह करें। अब दो में से कुछ एक काम हुआ, दूसरे तलाक के बाद भी उसने रुजू कर लिया, या फिर ये कि इद्दत खत्म होने के बाद नए सिरे से निकाह कर लिया, तो अब इस औरत को जो दो तलाक देने का इख्तियार दिया था वो दोनों
खत्म हो चुके हैं उसके पास। अब अगर तीसरा तलाक दे दिया तो रुजू का इख्तियार बाकी नहीं बचेगा, उसका जिक्र इंशाल्लाह ताला आगे की आयत में आएगा कि तलाक को मरतान, तलाक दो ही मरतबा में। तो पहले तलाक में रजई तलाक थी, दूसरी तलाक रजई तलाक थी, तीसरी तलाक बाइन तलाक है। पहली तलाक में वो आप रिवोक कर सकता था, दूसरी तलाक में रिवोक कर सकता था, तीसरी तलाक में वो रिवोक नहीं कर सकता। अब उसके लिए हमेशा हमेशा के लिए हराम हो गई, उसके अपने इख्तियार में अब नहीं रह गया कि वो उसको हलाल करे अपने लिए। इसको याद रखें, इंशाल्लाह आगे के जो आयतें हैं उसमें और तफसील आएगी। बहरहाल अल्लाह ने फरमाया बोलतुहुन्ना हक बिरद्दिहिन्ना फी ज़ालिक, हालत इद्दत में और शोहरों को ज्यादा हक है कि वो रुजू कर लें, इन अरादु इस्लाहन, अगर वो इस्लाह करें, वलहुन्ना मिस्लु अल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, और औरतों पर ही, औरतों के भी हुकूक हैं जैसी उनके ऊपर जिम्मेदारियां, लहुन्ना औरतों के भी हुकूक हैं, मिस्लु अल्लज़ी जैसा कि, अलैहिन्ना उन पर जिम्मेदारियां हैं मारूफ तरीके से। मतलब यह है कि जैसे अल्लाह ताला ने औरतों के पर बहुत सारी जिम्मेदारियां डाली हैं, भाई औरतों पर शौहर के इतने हुकूक अल्लाह ताला ने रखे हैं अल्लाह के रसूल ने, कि एक हदीस के अंदर आता है कि एक मरतबा एक औरत ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि अल्लाह के रसूल अगर मैं निकाह कर लूं तो मेरे ऊपर क्या क्या शौहर की जिम्मेदारियां होंगी। तो अल्लाह के रसूल ने इतनी जिम्मेदारियां बताई, उस लड़की ने कहा मुझे निकाह ही नहीं करना है, इतनी जिम्मेदारियां हैं बहुत सारी। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां तक फरमाया, अगर किसी औरत के, अगर किसी इंसान के लिए हलाल होता कि वो अपने किसी दूसरे इंसान को सजदा करे तो मैं औरत से कहता कि वो शौहर को सजदा कर ले। बहुत सारे जिम्मेदारियां अल्लाह ताला ने औरत के सर पे डाली हैं, बल्कि औरत का दुनिया में सबसे बड़ा इम्तिहान उसका शौहर ही होता है, सबसे बड़ी आजमाइश। यानी अकीदा और ईमान के बाद औरत की सबसे बड़ी आजमाइश उसका शौहर होता है, उसका शौहर उसके लिए जन्नत भी होता है, उसका शौहर उसके लिए जहन्नम भी होता है। वो इताअत करके, फरमाबरदारी करके अपने शौहर की जन्नत में जा सकती है, और वो अपने शौहर की नाफरमानी करके जहन्नम में चली जाएगी। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से एक मरतबा पूछा, अज़ाती ज़ौजी नंत, क्या तुम अपने भी शौहर वाली हो, शादी हो चुकी है तुम्हारी? औरत ने कहा, तो अल्लाह के रसूल ने पूछा कैफा अंती मिन्हु, अपने शौहर के साथ कैसा सुलूक है तुम्हारा? तो साहबिया ने कहा मा आलू इल्ला मा आजस्त वन हूँ, अल्लाह के रसूल जिस चीज से मैं आजिज ना हो जाऊं तब तक कि मैं अल्लाह के रसूल उसकी नाफरमानी नहीं करती। यानी कोई ऐसा हुक्म दे दे जो मेरी ताकत से बाहर हो तो अलग बात है, वरना मैं उसकी फरमाबरदारी करती हूँ। तो अल्लाह ने फरमाया फनजूरी ऐ ना अंत मिन हूँ फइन्नहु जन्नतुकी व नारुकी, कि तुम अपना मामला देखते रहो अपने शौहर के साथ, क्योंकि तुम्हारा शौहर तुम्हारी जन्नत भी है और तुम्हारा जहन्नम भी है। तो शौहर के जिम्मेदारियां बहुत सारी हैं, लेकिन अल्लाह ने फरमाया वलहुन्ना मिस्लु लज़ी अलैहिन्ना, जैसी उनके ऊपर जिम्मेदारियां हैं वैसे उनके हुकूक हैं, हुकूक भी शौहर को अदा करने हैं। और ये नहीं कि शौहर हर मारते मरतबा में ये सोचे कि मैं अवाम हूँ, सिर्फ अपनी, यानी हमारे यहाँ मसला ही होता है बीवी को अपने हुकूक पता है, शौहर को अपने हुकूक पता है। जब भी इख्तिलाफ होता है बीवी अपना हक बता रही होती कि मेरा ये हक था जो पूरा नहीं हुआ, शौहर अपना हक बता रहा होता है कि मेरा ये हक है जो ये औरत पूरा नहीं करती। जिम्मेदारियां दोनों की दूसरे की याद नहीं रहती। जिस तरह से शौहर को ये याद रहे कि मेरा हक क्या है, वैसे ही शौहर को ये भी याद रहना चाहिए कि मेरी जिम्मेदारियां क्या है। जैसे औरत को ये याद रहता है कि मेरे हुकूक क्या है, अगर शौहर खर्चा नहीं दे रहा है बराबर तो औरतें शिकायत करती हैं, शौहर जो है वो वक्त नहीं दे रहा तो औरतें शिकायत करती हैं, वैसे औरतों को देखना चाहिए कि जैसे उनकी जिम्मेदारियां हैं, जैसे उनकी हुकूक हैं, क्या उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां भी अदा की कि नहीं अदा की। बिल मारूफ ही मारूफ तरीके से, मारूफ उर्फ का मतलब, आराफा मतलब होता है जानना, तो मारूफ का मतलब होता है जो सब लोग जानते हैं। यानी एक सोसाइटी उर्फ दो तरह का होता है, एक तो शरीयत का उर्फ होता है और फिर एक समाज का उर्फ होता है। यानी शरीयत ने कुछ चीजें बता दी कि दोनों के एक दूसरे पे क्या हक है और क्या जिम्मेदारियां हैं, और कुछ जिम्मेदारियां और हुकूक सोसाइटी से तय होते हैं। यानी आप जिस सोसाइटी में रह रहे हैं, जिस तबके से आपका ताल्लुक है, जिस क्लास से आप बिलोंग करते हैं, उस क्लास में एक औरत के ऊपर क्या क्या उसको सहूलियात फराम की जाती हैं, वो शौहर को फराम करनी पड़ेगी। जाहिर सी बात है उन सहूलियात को भी तफसील पूरे डिटेल के साथ तो बयान नहीं किया जा सकता था, क्योंकि हर क्लास में सहूलियात अलग अलग होती हैं। भाई कोई झोपड़पट्टी में रहने वाला आदमी है, वो उतनी फैसिलिटीज नहीं शौहर बीवी को अपने फराम कर सकता। बीवी बोले मुझे एसी लगा करके दो, या मुझे जो है वो बड़ी सी वॉशिंग मशीन ला करके दो ऑटोमेटिक, तो अब वो झोपड़पट्टी में उस क्लास के लोगों में लोग हाथ से ही कपड़ा धोते हैं, तो अब वहां पे उसका ये मुतालबा करना ठीक नहीं होगा। लेकिन अगर एक मिडिल क्लास फैमिली से उसका ताल्लुक है और वो मुनासिब उसकी जॉब है, तो जाहिर सी बात है फिर उससे ही कहना कि नहीं तुम हाथ से कपड़ा दो, हदीस में कहा था कि बीवी को वॉशिंग मशीन दिलाना है, तो ये नहीं बोल सकता। बिल मारूफ उर्फ में क्या चलता है, आप जिस सोसाइटी से बिलोंग करते हैं, आप जिस क्लास से बिलोंग करते हैं, वहां पर औरतें हाथ से कपड़ा नहीं धोती हैं, तो अब उसके साथ उसने सुलूक में, यानी उसका हक ये है कि आप उसको ला करके दें वॉशिंग मशीन। या और बहुत जो है आला सोसाइटी में आप रहते हैं तो वहां आया रखना या काम वाली घर के अंदर रखना, खिदमत गुजारे खादिमा रखना, उस सोसाइटी का एक उर्फ है कि हर घर में काम वाली होती है,
कोई जो है वो मैड होती है जो आकर के घर का काम करती है, तो अब औरत उसका मुतालबा कर सकती है और शोहर को मुतालबा पूरा करना पड़ेगा, क्योंकि उस सोसाइटी में उर्फ यही है कि हर घर के अंदर मैड आती है, एक खादिमा आती है जो घर के काम में हाथ बटाती है, तो आपको भी फराहम करना पड़ेगा। ऐसे ही मामला शोहर के भी मामले का होता है। हाँ, कि अगर किसी सोसाइटी में ये होता है कि भाई बेसिक सास ससुर के काम करना, ये हर घर में औरतें बहुएं जो है उतना काम करती हैं, यानी शोहर की जो माँ बाप है उनकी उतनी देखभाल करना, से खाना बना देना, ये कपड़े धो देना उनके, अगर ये सोसाइटी में के उर्फ में शामिल है, तो औरत ही नहीं बोल सकती है कि हदीस में कहाँ लिखा है कि शोहर की बीवी का माँ बाप का भी ख्याल रखना है। भाई वो उर्फ है। ऐसी इस तरह की चीजों में जो मर्जा होता है वो उर्फ होता है, कि अगर उर्फ में ये है ठीक है, उसको ये नहीं कि घर में नौकरानी बना दिया जाए और बीवी के बजाय बस वो घर का काम करने के लिए लाई गई है, लेकिन अगर एक बुनियादी जो एक इंसान औरत की ताकत के अंदर होता है, अगर घर में शौहर के साथ माँ बाप का भी खाना बनाना पड़ता है और ये हमारे उर्फ में है शामिल, तो बनाएगी। वही नहीं बोलेगी कि नहीं मेरे पर तो सिर्फ शौहर की जिम्मेदारी, मैं अपने शौहर का खाना बनाऊंगी और उसके सास ससुर जाए अपना देखें उनको क्या खाना है क्या खाना है, ऐसा नहीं बोल सकती वो। इस तरह जो हुकूक होते हैं ना, जो जिम्मेदारियां होती हैं, उनका मर्जा उर्फ होता है कि वो उर्फ में देखें क्या चलता है। हमारे उर्फ मतलब कस्टम, सोसाइटी के जो कस्टम्स होते हैं, जो सोसाइटी के रिवाज होता है, जो रसूम होते हैं, जो रिवायात सोसाइटी के होते हैं, उनसे तय होता है कि हुकूक क्या है, जिम्मेदारियां क्या है। भी तफसील उसको बयान नहीं किया जा सकता, क्योंकि जाहिर सी बात है पॉसिबल ही नहीं है ना, हुकूक इतने सारे हैं, जिम्मेदारियां इतनी सारी हैं, तो उनको बयान, और फिर वो उर्फ के चेंज होता रहता है, यानी जमानो मकान के साथ उर्फ चेंज होता है। ये बहुत उसूल फिक का एक बहुत अहम कायदा है कि उर्फ जमानो मकान के साथ चेंज होता है। हो सकता है जो चीज सऊदी अरब में उर्फ में शामिल ना हो हिंदुस्तान में शामिल हो सकता है हिंदुस्तान में जो शामिल है वो सऊदी अरब में शामिल हो, हर जमाने का हर इलाके का कस्टम और रिवायतें अलग अलग होती हैं। तो एक उसूली बात बता दी गई, वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्न बिलमारूफ, औरतों के हकूक भी हैं और उनकी जिम्मेदारियां भी हैं। शौहर को सिर्फ ये नहीं याद रखना चाहिए कि मेरा हक है, मैं कव्वाम हूं, मेरी इताअत करो, शौहर को ये भी याद रखना चाहिए कि इसकी जिम्मेदारियां भी मेरे सर पर है, इसको खिलाना पिलाना, इसकी रिहाइश का इंतजाम करना, बच्चों का देखभाल करना, वो मेरी जिम्मेदारी है। और वलिर रिजाल अलैहिन्न दरजा, लेकिन मर्दों को एक डिग्री अबव, एक डिग्री ऊपर हासिल है शोहरों को। इब्ने अब्बास ने इसकी बड़ी प्यारी तफसीर की, वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्न बिलमारूफ। देखिए सहाबा का फहम कैसे हुआ करता था। इब्ने अब्बास कहते हैं कि वो गालिबन मुसन्नफ इब्ने भी शैबा की रिवायत है, इब्ने अब्बास कहते हैं, इकरामा इब्ने अब्बास रिवायत करते हैं कि इन्नी उहिब्बु अन अतज़य्यना लिलमरअ, मैं इसको पसंद करता हूं कि मैं अपनी बीवी के लिए जीनत करूं, सजू सवरूं, अच्छे कपड़े पहनूं। इन्नी उहिब्बु अन अतज़य्यना लिलमरअ, मैं पसंद करता हूं कि मैं अपनी बीवी के लिए जीनत इख्तियार करूं, सजू सवरूं। कमा उहिब्बु अन ततज़य्यन ली अलमरअ, जैसे मैं अपनी बीवी से ये चाहता हूं कि वो मेरे लिए बने सवरे। लिअन्न अल्लाह तआला यकूल, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है, वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्न बिलमारूफ, कि मारूफ तरीके से जैसी उनकी जिम्मेदारियां हैं वैसे उनके हुकूक भी। मुसन्नफ इब्ने भी शैबा की रिवायत। तो सहाबा किराम जो है ना, वो उन्होंने इस हदीस से, इस आयत से ये समझा कि जैसे मैं अपनी औरत के बारे में ये तसव्वुर करता हूँ और ये चाहता हूँ कि औरत मेरे लिए बने सवरे, मैं भी उसके लिए बनू सवरूँ। जैसे मैं ये चाहता हूँ कि औरत मेरे साथ अच्छे अखलाक से पेश आए, मैं भी उसके साथ अच्छे अखलाक से पेश आऊँ। जैसे मैं ये चाहता हूँ कि औरत जो है वो मेरे हकूक का ख्याल रखे, तो मुझे भी देखना चाहिए कि मैं उसके हकूक का ख्याल रख रहा हूँ कि नहीं रख रहा हूँ। वलिर्रिजाल अलैहिन्न दरजा, लेकिन मर्दों को एक दर्जा फौकियत हासिल है, एक डिग्री अबव है वो, कुछ चीजें उनको ऐसी हासिल है जो मर्दों को औरतों को नहीं हासिल है। और उसमें क्या है, वो एक दर्जा ऊंचा क्या हासिल है कि औरत पर शौहर की इताअत वाजिब है, पर शौहर पर औरत की इताअत वाजिब नहीं है, ये समझने की जरूरत है। और ये अहकाम जो है वो अल्लाह ताला ने नाजिल किए हैं। अल्लाह ताला मर्द और औरत की नफसियात और उनकी मिजाज को ज्यादा बेहतर तरीके से समझता है, तो अल्लाह ताला ने घर में मर्द को कवाम बनाया है। बहुत सारे सहाबा ने कहा कि यहाँ पे एक दर्जा ऊपर होने का मतलब क्या है कि औरत तो शौहर की इताअत करेगी, लेकिन शौहर औरत की इताअत नहीं करेगा। शौहर घर में कव्वाम है, शौहर घर में हाकिम है, शौहर घर का निगरान है, शौहर घर का जिम्मेदार है। घर अगर एक इदारा है तो उस इदारे में सरबराही शौहर को हासिल है। औरत शौहर के मातहत रहेगी, शौहर औरत के मातहत भी नहीं रहेगा और दोनों एक दूसरे के बराबर भी नहीं होंगे। ये हमारे यहाँ जो पार्टनर वाला तस्वुर पाया जाता है ना, शरीयत में पार्टनर वाला कोई तस्वुर नहीं है कि एक घर है उसमें दोनों इक्वली पार्टनर है, नहीं, शौहर घर का बॉस है, शौहर घर का जिम्मेदार है। और ये दर्जा, एक दर्जा ऊपर क्यों दिया गया यहाँ पर तो नहीं बयान है, लेकिन दूसरी आयतों में अल्लाह ने फरमाया रिजाल कवामुन अला निसा, मर्द औरतों पे कवाम है, मर्द औरतों की निगरान है, मर्द औरतों की जिम्मेदार है। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला बीमा फजल अल्लाह भी बाद माला बाद, क्योंकि अल्लाह ताला ने मर्दों को बहुत सारी ऐसी सलाहियतें दी हैं जो औरतों को नहीं दी।
अल्लाह ने जहानत में मर्दों को बरतर बनाया है, दीन में मर्दों को बहुत सारी चीज़ों में ऐसी चीज़ें जो है इन पर दी गई हैं जो औरतों को नहीं दी गई, और जिस्मानी ताकत और कुव्वत अल्लाह ताला ने मर्दों को ज्यादा दी औरतों के बनिस्बत। जज्बात में आकर के औरतें बाद मरतबा गलत फैसला ले लेती हैं, और मुश्किल हालात में मर्द के अंदर सही फैसला लेने की ताकत ज्यादा होती है। वह भी माँ अनफकूमी नमवाली ही, और अल्लाह ने भी बताया कि मर्द को एक दर्जा बुलंद करने की वजह क्या है, क्योंकि मर्द अपना माल खर्च करता है। घर में जो भी माशी जिम्मेदारियां हैं वो अल्लाह ताला ने फाइनेंशियली सारी जिम्मेदारियां वो मर्दों पे डाली है। औरत करोड़पति भी हो, घर की जरूरियात में खर्च करना उसकी जिम्मेदारी नहीं है, सारी मर्द की जिम्मेदारी है। तो क्योंकि अल्लाह ताला ने मर्द की जिम्मेदारियां ज्यादा रखी है, इसलिए एक दर्जा उसको बुलंद रखा है। भाई जाहिर सी बात है, शरीयत में घर एक इदारे की तरह है, इस्लाम की नजर में घर एक इंस्टीट्यूट है, एक इदारा है। हर इदारे का एक सरबरा होता है। अगर कोई इदारा ऐसा हो, कोई कंपनी ऐसी हो, कोई तंजीम ऐसी हो, कोई सेंटर ऐसा हो जहां पर कोई भी सरबरा नहीं है, फाइनल डिसीजन लेने का किसी के पास भी इख्तियार नहीं, सब के सब बराबर हैं, तो ऐसा घर टूट जाएगा, ऐसा इंस्टीट्यूट टूट जाएगा, ऐसा इदारा चल नहीं सकता जहां कोई भी सरबरा नहीं है, सब अपनी मर्जी के मालिक है। जाहिर सी बात है, एक लास्ट डिसीजन, फाइनल फैसला लेने का किसी के पास इख्तियार होना चाहिए। कोई होना चाहिए जो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हो, इदारे का हेड हो, जिसके हाथ में आखिरी फैसले की कुव्वत जिसके हाथ में हो। अल्लाह ने ये सरबराही मर्दों को दी है, और औरतों को मर्दों का मातहत बनाया है। इसमें औरतों को हसद नहीं करना चाहिए, अफसोस नहीं करना चाहिए। अल्लाह ने फरमाया लत तमन्नौ मा फदल्लाहु बिहि बादहुम अला बाद, अगर अल्लाह ताला ने तुम में से बास को बास पर कोई फजीलत दे दी तो उस फजीलत की तमन्ना मत करो। तुम औरत हो, अल्लाह ताला ने तुमको बहुत सारे ऐसे प्रिविलेज दिए हैं जो मर्दों को नहीं दिए। भाई औरत है, जैसा कि मैंने बताया, यही बहुत बड़ा प्रिविलेज है कि औरत एक मरतबा निकाह में आ गई, अब उस औरत की अपनी जाती जरूरतें भी वो खुद पूरी नहीं करेगी, शौहर पूरी करेगा। खाना खाना इसकी जरूरत है, पर खाना फराम करना शौहर की जिम्मेदारी है। कपड़े पहनना इसकी जरूरत है, पर कपड़े फराम करना शौहर की जिम्मेदारी है। बच्चे पैदा करेगी, उसकी सारी किफालत शौहर करेगा। रहना है इसको, लेकिन घर फराम करेगा शौहर। फाइनेंशियली सारी जिम्मेदारियां क्योंकि अल्लाह ताला ने शौहर के सर पे डाल दी हैं, तो शौहर को इतना प्रिविलेज दिया है कि अब औरत शौहर के मातहत रह करके घर के मामलात में, जायज चीजों में जिनमें उसके अंदर ताकत है, शौहर की फरमाबरदारी करेगी, उसकी मुती बन करके रहेगी, उसकी नाफरमानी नहीं करेगी। इसमें ऐब नहीं होना चाहिए कोई। भाई जैसे एक मुल्क होता है, मुल्क का एक हुक्मरान होता है, तो हम उसकी हिताब करते हैं ना, हम कभी भी उसको इक्वेलिटी की नजर से नहीं देखते। हम कभी भी ये नहीं बोलते कि भाई पीएम है तो क्या हुआ, है तो इंसान ही, वो भी हिंदुस्तानी, मैं भी हिंदुस्तानी, तो मैं उसकी बराबरी करूंगा, मेरे हुकूक उसके हुकूक बुरे हम बराबर होने चाहिए। वो अगर हुक्म देता है और किसी मुल्क में न्यूक्लियर हमला कर सकता है तो मैं भी हिंदुस्तानी हूं, मैं क्यों नहीं हुक्म दे सकता, फौज मेरी बात क्यों नहीं मानती, ऐसा तो नहीं बोल सकता। डिग्री होते हैं, दर्जात होते हैं, लेवल्स होते हैं, हर लेवल के आदमी का जितना बड़ा दर्जा होता है उतनी बड़ी जिम्मेदारियां भी होती हैं। तो जिम्मेदारियों के साथ, यानी एक फ्लिप जो है ना जिम्मेदारी का, हुकूक के साथ जिम्मेदारियां भी होती हैं। एक तरफ मनसब है तो दूसरी तरफ जिम्मेदारियां भी हैं। एक दर्जा बड़ा है तो जिम्मेदारियां भी ज्यादा बड़ी हैं। तो फरमाया लिरिजाल अलैहिन्न दरजा, मर्दों का एक दर्जा फौकियत हासिल है, वो कवाम है। अच्छी बात यह है ना कि हमारे जमाने में फेमिनिज्म के असर से औरतें ये बनी, ये बात कह दी जाए कि शौहर कवाम है, कैसे मैं उसकी इताअत करूं, इसको तस्लीम नहीं करती है। और वो अगर 10-12 हजार में कहीं नौकरी कर रही है, 15 हजार उसको कहीं सैलरी मिल रही है, तो बॉस की हर बात मानेगी। क्यों? क्योंकि वो 15 हजार महीने की सैलरी दे रहा है, 8 घंटा उसकी गुलाम बनकर के रहने को तैयार है, और शौहर बेचारा 40-50 हजार महीने खर्च कर रहा है, फिर भी उसके लिए बराबरी का एक वो हक मांग रही है मुझको उसके साथ। शौहर और मर्द बराबर नहीं होते घर के मामलात में। अल्लाह क्या, दोनों बराबर है, अल्लाह क्या कोई तफरीक नहीं। कोई मर्द अल्लाह क्या इसलिए अफजल नहीं क्योंकि वो मर्द है ना, कोई औरत और अल्लाह के इतने नाकिश है कि वो औरत है। लेकिन जहां घर का मामला आता है तो घर में अल्लाह ताला ने मर्द को सरबरा बनाया है, औरत को उसके मातहत रखा है। मातहती का जाहिर सी बात ही मतलब नहीं कि आदमी डिक्टेटर बन जाए और बिल्कुल जो है ना वो गुलाम बना करके औरत को रखे। भाई मातहत जैसा भी हो, शरीयत ने हमको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो सीरत में क्या मिलता है, अल्लाह के रसूल के हाकिम थे और अल्लाह के नबी सल्लम जो है ना वो सारे सहाबा जो है ना वो अल्लाह के नबी सल्लम के मातहत थे, पर अल्लाह के रसूल सल्लम मशवरा करते थे सहाबा से चीज़ों को। बहुत ज़रूरी, यानी रिश्ते खराब होने की बहुत बड़ी वजह ही होती है कि बाज़ मरतबा शोहर जो है ना वो कवामियत मतलब समझता है डिक्टेटर होना, कि किसी मसले में वो बीवी से मशवरा नहीं ले सकता, उसकी कोई बात नहीं सुनेगा, हर फैसला अपना बजोरे बाजू नाफिस करेगा औरत पे, ये नहीं होना चाहिए। ठीक है, अल्लाह ताला ने वो कवाम बनाया है, लेकिन तुम मशवरे लो, तुम उनकी भी बात सुनो, कन्विंस करने की कोशिश करो। जिन मामलों में तुमको समझ में आ रहा है कि बीवी जो है वो नहीं समझ पा रही है, तो दलाइल देकर के उनको कन्विंस करो। भाई अल्लाह ताला खालिक है, हम मखलूक हैं, अल्लाह ताला जो भी हुक्म देता है उसमें खैर होता है, फिर भी अल्लाह ताला अपने हकाम पर हमको कन्विंस करता है ना।
अल्लाह ताला ने कहा चोर का हाथ काटो तो उसकी वजह भी बयान फरमाई ना, अल्लाह ने कहा कसास लो तो कसास की वजह भी बयान फरमाई। तो अल्लाह ताला भी दलीलें देता है, वजूहात बयान करके बंदों को कन्वेंस करता है। तो शौहर को भी चाहिए कि बीवी को कन्वेंस करे, लेकिन ठीक है फिर भी बीवी को भी इताअत करना है शौहर की, उसको फरमा बरदारी करनी है, उसको मातहत रहना है शौहर के। तो फरमाया रिजाल अलैहिन्न दरजा वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम, अल्लाह गालिब है अल्लाह हकीम है, अल्लाह गालिब है उसको पता है कि फैसले क्या होने चाहिए, और अल्लाह ताला की नाफरमानी अगर आप करेंगे अल्लाह के हुदूद को तोड़ेंगे तो अल्लाह बदला ले सकता है। अल्लाह हकीम है, हिकमत वाला है, उसको पता है कि मर्द को क्या मकाम देना चाहिए औरत को क्या मकाम देना चाहिए। हो सकता है हमारी कोई बहन उसके समझ में ना आ रहा हो कि अल्लाह ताला ने शौहर को एक ऊंचा मकाम क्यों दे दिया, हो सकता है उसकी लॉजिक कबूल ना कर रही हो सकता है उसका मिजाज कबूल ना कर रहा हो, तो ये सोच ले कि भाई मुझे हो सकता समझ में नहीं आ रहा, लेकिन मैं अल्लाह की हिकमत, मेरी अकल अल्लाह की हिकमत से बड़ी नहीं है, तो मैं अपनी अकल को छोड़ दूं अल्लाह की हिकमत का अगर फैसला है कि मर्द को एक दर्जा बड़ा बुलंद होना चाहिए तो ठीक है मैं उसको तस्लीम करती हूँ, एक दर्जा उसकी बुलंदी को तस्लीम करती हूँ। अच्छा ये बड़ी प्यारी बात जो है ना वो इमाम हजरत इब्ने अब्बास ने वली रिजाल अलैहिन्न दरजा के ज़िम्न में फरमाई है, फरमा रहे कि वमा उहिब्बु अन अस्तनज़िफा हक़्क़ी अलैहा लिअन्न अल्लाह तआला यक़ूल वली रिजाल अलैहिन्न दरजा, कि मैं ये पसंद नहीं करता कि मैं अपने सारे हुकूक जो है ना छीन झपट करके अपनी औरत से ले लूं, बीवी मेरी है लेकिन मैं बहुत सारे उसके हुकूक में अगर वो मेरा हक पूरा नहीं कर पा रही मैं नजरअंदाज करता हूँ, क्यों? क्योंकि अल्लाह ने फरमाया लिर्रिजाल अलैहिन्न दरजा, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि एक हक एक दर्जा मर्दों का बुलंद है। हाँ ये इमाम तबरी जो है वो उन्होंने लिर्रिजाल अलैहिन्न दरजा के जिन में बहुत सारे आसार जमा किए सहाबा के, तो एक जगह वो फरमाते हैं हजरत इब्ने अब्बासी की इस आयत की तफसीर में कहते हैं असफ मिन रजुल लिमरातिही अन बादिल वाजिबि अलैही व इख्ज़ाउहु लहा अनहु व अदाउ कुल्लिल वाजिबि लहु अलैही, कह रहे हैं कि ये मैंने बड़ी प्यारी बात है मैं उसको अपनी जबान में समझाता हूँ। यानी बार मरतबा कैसा होता है कि भाई आप घर में कोई सामान लेकर के आए, आपके दो बच्चे, एक बच्चा बड़ा है 10-12-15 साल का है और एक बच्चा 4-5 साल का है, मान लीजिए आपने केक काटा, अब दो लोगों को इक्वली बांटा लेकिन छोटे वाले ने थोड़ा सा ज्यादा ले लिया बड़े वाले से, हाँ अब बड़ा वाला नाराज हो रहा है तो आप बड़े वाले को क्या बोलते हैं, बेटा छोटा बच्चा है अगर उसने थोड़ा सा ज्यादा ले लिया तो तुम ही सब्र कर लो, है ना तुम बड़े हो, हम बोलते हैं ना ऐसा कि भाई ठीक है तुम्हारा कुछ हक था और तुम्हारे छोटे भाई ने ले लिया लेकिन वो छोटा है ना बेटा तुम बड़े हो तुम्हारा मर्तबा बुलंद है तुम सब्र करो। इब्ने अब्बास जो है ना वो दरजा का मतलब ये बता रहे हैं कि मैं ये नहीं चाहता हूं कि मैं सारी वाजिब मेरी हुकूक एक भी अगर कहीं कमी रह जाए तो मैं उसके ऊपर चढ़ दौड़ू कि मेरा फिलहाल पूरा नहीं हो रहा, कह रहे कि अगर कोई चीज उस पर वाजिब है अलवाजिब वाली है अनवाजिब अनवाजिब वाली है, मैं अगर कोई चीज उस पर वाजिब थी और वो अदा नहीं कर रही मेरा हक नहीं अदा कर रही असफ हो मीना वजुल, तो आदमी क्या करे नजरअंदाज करे, चलो वो छोटी है उसका दर्जा छोटा है मेरा दर्जा बुलंद है तो अगर वो कोई चीज मेरी नहीं दे रही मैं नजरअंदाज करता हूं और मेरा जो हक है मेरी जो जिम्मेदारी है पूरे तौर पर अदा करूं, वो अदा कुल्लुल वाजिबि लहा अलैही, आदमी पर जो वाजिब था वो अदा कर रहा है पर औरत अगर अपना हक नहीं दे रही तो आदमी नजरअंदाज करे। ये इमाम अबू जाफर तबरी है, इमाम तबरी कहते हैं औला हाजिल अक्वाल बितावील लाया, कि इस आयत के बारे में जितने भी बातें आई हैं उनमें सबसे ज्यादा बेहतर बात जो तफसीर लगी मुझे, खुद इमाम तबरी इसकी तरजीह दे रहे हैं, यानी बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बातें कही हैं। इब्ने ज़ैद कह रहे हैं कि लिरिजाल अलैहिन्न दरजा का मतलब होता है ता इताअत करना, कि अल्लाह ताला अगर औरतें शौहर की इताअत ना करें तो गुनहगार होंगी लेकिन मर्द जो है वो औरतों की इताअत नहीं करेगा। लेकिन इब्ने अब्बास कह रहे हैं कि बहुत सारे जो अकवाल हैं उनमें सबसे सही तरीन अकवाल मुझे इब्ने अब्बास का लगता है, कि मेरा एक दर्जा बुलंद है मतलब अगर मेरे हक में कहीं कोताही हो तो मुझे बड़ा हूं तो मुझे माफ कर देना चाहिए, बड़े लोगों को दिल भी बड़ा रखना चाहिए और औरत के सारे हकूक मुझे अदा करने चाहिए। हम आमतौर पर जब भी इस तरह की बात आती है इसी फिक्र मर्द के पर्सपेक्टिव से देखते हैं कि मर्द की मनसब बड़ा है, पर इब्ने अब्बास इसको मर्द की बड़ी जिम्मेदारी के पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। हाँ हम जब भी ये बात करते हैं ना, यानी आमतौर पर ये मेरे लिए बड़ी अजीब सी बात थी, इत्तेफाक से इब्ने अब्बास का एक कौल आज ही मुझे तफसीर की किताबें खंगालते हुए मिला, कि हम जब भी लिरिजाल अलैहिन्न दरजा के बारे में पढ़ते थे हमको ये लगता था कि ये एक मनसब के पर्सपेक्टिव से हम देखते थे कि ये ओहदा बढ़ा दिया गया शौहर को, पर सहाबी इससे क्या समझ रहे हैं कि ये जिम्मेदारी बड़ी दी गई शौहर को, कि शौहर को उसके कुछ हक नहीं मिल रहा है तो वो नजरअंदाज करे लेकिन अपनी जिम्मेदारियां पूरी अदा करें। बहरहाल तो ये इस आयत की तफसीर भी, आगे की आयत में और भी बहुत सारे अहकाम बयान हुए हैं, तलाक देने का जो दो तलाकों के बाद का हुक्म है वो बयान हुआ है और अगर तीसरी तलाक दे देगा उसके बाद क्या होगा ये आगे वाली आयत में बयान होगा, इसी तरह खुला के अहकाम भी बयान हुए हैं। पर वक्त मेरे पास अब नहीं रह गया है तो आज का दर्स मैं यहीं पर ख़त्म करता हूँ और अगले दर्स में मैं हूँ नहीं अंगल, अगले जो है यूपी के सफर पर हूँ मैं और अगले सोमवार को मैं मुंबई में नहीं रहूँगा, तो
ज्यादा इम्कान यही है कि शायद अगले हफ्ते का दर्स मैं नहीं ले सकूं, तो उसके बाद वाले मंगल को इंशाल्लाह ताला ये तलाक के अहकाम और जो खुला के अहकाम इन आयतों में आए हैं वो आप लोगों के सामने रखे जाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको हम सबको जो है वो अल्लाह ताला की शरीयत के अहकाम को समझने की तौफीक नसीब फरमाए। अकुल कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन वस्तग़फिरूहु इन्नहू गफूरुर रहीम वआखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।